نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا اللهم انا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعاء لا يسمع ومن عمل لا يرفع اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبالسند المتصل منا إلى الإمام الهمام سيد الفقهاء أمير المؤمنين في الحديث فقيه الأمة الفقيه بحق الإمام أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله وقول قال باب قول الله تعالى يا باب قول الله تعالى يعني فيه قول الله تعالى باب قول الله تعالى فيه قول الله تعالى ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن وفي نسخة وأن أعمال بني آدم وأقوالهم توزن وقال مجاهد القسطاس وفي قراءة القسطاس قراءة سبعية القسطاس العدل بالرومية ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل وأما القاسط فهو الجائر ليس الجائز جائر بالراء المهملة وليس بالزاء المنقوطة المعجمة وهو الجائر قال حدثنا أحمد بن إشكاب إشكابا أو إشكاب حدثنا أحمد بن إشكابا أو إشكاب قال حدثنا محمد بن فزيل عن عمارة بن القعقاع عن ابي زرعة عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان الى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وصلى الله تعالى على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم فضيلة معاب علماء کرام شیوخ الحدیث اساتذہ جامعہ اسلامیہ اور معزز و مکرم علماء و فضلاء عزیز القدر طلباء جنہوں نے تعلیم کا مرحلہ مکمل کیا ہے اور صحیح بخاری کی تکمیل کی سعادت حاصل کی ہے اور معزز و مکرم احباب گرامی حاضرین کرام جو اس مجلس میں مجلس حدیث میں تشریف فرما ہے یہ صحیح بخاری حدیث کی عظیم کتاب ہے اور اس کے مؤلف امام ابو عبداللہ محمد بن اسماعیل البخاری رحمہ اللہ جو محدثین کی جماعت میں اپنے دور کے بہت ہی عظیم المرتبت نامور اور سر پر آوردہ محدث تھے
जिनके असातिज़ा ने भी, जिनके मुआसिरीन ने भी और उनके बाद में आने वालों ने भी उनकी अजमत और उनकी तफर्रुद कि वो अपने ज़माने में मुनफरिद किस्म के आलिम दीन, हाफिज़ुल हदीस, नक्कादुल हदीस, आरिफुल रिजाल और जरा तादील के इमाम हैं और हदीस के पारीख हैं, हदीस की परख करने वाले हैं, जांच पड़ताल करके, छानबीन करके सही और ज़ईफ को अलग करने वाले हैं। ये उनके असातिज़ा ने भी एतराफ़ किया, उनके मुआसिरीन ने भी एतराफ़ किया और उनके बाद में आने वालों का तो कलमा मुत्तफिक है इस बात के ऊपर के अपने ज़माने के अंदर इमाम अबू अब्दुल्ला मोहम्मद बिन इस्माइल बुखारी जैसा कोई भी हदीस का आलिम नहीं था, कोई भी हदीस का आलिम नहीं। आसमान की छत के नीचे इस ज़मीन के ऊपर इमाम अबू अब्दुल्ला मोहम्मद बिन इस्माइल बुखारी को जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हदीस का हिफ्ज, हदीस का ज़बत, हदीस का फ़हम और उससे इस्तिंबात और इस्तिखराज मसाइल की सलाहियत अता फरमाई थी, उनके सामने इसकी कोई नज़ीर नहीं थी। वो मुनफरिद थे, अपनी मिसाल आप थे। उनके असातिज़ा ने भी ये कहा, उनके मुआसिरीन ने भी ये कहा और उनके बाद आने वाले उलमा ने भी इसकी गवाही दी और इस बात की दलील और इसकी तस्दीक करने के लिए ये किताब जो अलजामेउस सही या अलजामेउल मुस्नद अस्सहीहुल मुख्तसर मिन हदीस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व सुननी व अय्यामी और उसी तरह भी इस नाम को अल्लामा इब्न सलाह रहमतुल्लाह अलैहि ने जिक्र किया है, अलजामेउस सही अल मुस्नद अल मुख्तसर मिन उमूर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व सुननी व अय्यामी। ये किताब इस बात की दलील है कि वाकईतन इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इल्मे हदीस में और फिकुल हदीस में और हदीस के नकद में जो मकाम और मर्तबा अता फरमाया था वो उन्हीं का खासा था, उन्हीं को अता फरमाया। इसलिए कि इससे पहले जो हदीस की किताबें लिखी गई हैं, मुअत्ता इमाम मालिक है, मुअत्ता अब्दुल्ला इब्न रहब है, मुअत्ता इमाम मोहम्मद है जो इमाम मालिक से वो रिवायत करते हैं, किताबुल आसार इमाम यूसुफ की है, इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह से भी मसानी नकल किए गए हैं, मुसनद इमाम शाफी है, मुसनद हुमैदी है जो इमाम बुखारी के उस्ताद हैं, मुसनद अबू दाऊद तयालसी है और इसी तरह मुसनद इमाम अहमद इब्न हम्बल है जो इमाम बुखारी के उस्ताद हैं और अली बिन मदीनी की भी किताबें हैं और भी बहुत सारी किताबें हैं, जामे सुफयान सौरी भी है, जामे सुफयान इब्न उयैना भी है, अब्दुल्ला बिन मुबारक रहमतुल्लाह अलैह की किताबें हैं, इमाम वकी की किताबें हैं, अली बिन मदीनी की रहमतुल्लाह अलैह की किताबें हैं, इनसे पहले भी किताबें थीं और इनके ज़माने में भी किताबें लिखी गई, इनके ज़माने में भी किताबें लिखी गई। इमाम अबू दाऊद रहमतुल्लाह अलैह की किताब सुनत वो इनके मुआसिर हैं, इनके बहुत सारे असातिज़ा में इनके साथ शरीक दर्स हैं और उन्होंने किताबुल अस्सुनन किताबुल सुनन लिखी, अस्सुनुल मुस्नद, ये इमाम अबू दाऊद रहमतुल्लाह अलैह की किताब है। इनके शागिर्द हैं इमाम तिर्मिज़ी रहमतुल्लाह अलैह जिन्होंने अलजामेउल कबीर लिखी है, अलजामेउल कबीर इमाम तिर्मिज़ी रहमतुल्लाह अलैह की किताब है, इनके शागिर्द और इनके मुस्तफीद हैं। इस माने में तो पूरी तरह शागिर्द नहीं है कि उन्होंने सारा इनसे लिया हो, लेकिन इनसे बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठाया उन्होंने और इनकी किताब से भी उन्होंने बहुत ज़्यादा इस्तिफादा किया। इमाम अल्लाह अकबर अबुल हुसैन मुस्लिमुल हज्जाज अल कुशैरी अल निशापुरी रहमतुल्लाह अलैह, उनकी किताब अल मुस्नद सही, अल मुस्नद सही, ये भी इसी दौर में लिखी गई और वो इस किताब का जोड़ा है। ये दोनों किताबें मिलकर असहीहान, ये दोनों सही किताबें हैं अहादीस की और इन दोनों किताबों ने अपने से पहले आने वाली किताबों पर भी फौकियत हासिल कर ली और अपने बाद वाली किताबों को भी पीछे छोड़ दिया, कोई इनको पहुंच नहीं सका। हालांकि बाद में आने वाले इस तरह की कोशिश कर लेते हैं कि पहले से बढ़ जाते हैं, लेकिन इन किताबों के दोनों मुसन्निफों ने और ख़ास तौर पर इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने
इस किताब के अंदर सेहत का वो मेयार कायम रखा और फिकुल हदीस की वो दकायक और वो लताइफ और वो निकाल बयान फरमाए और इतना बड़ा इलम का जखीरा लोगों के लिए मुयस्सर और आसान फरमा लिया और मोतबर और मौसूक और मुस्तनद तरीके से हर एक अहले इलम की रसाई में दे दिया। अल्लाह अकबर के उम्मत का कलमा मुत्तफिक है इस बात के ऊपर कि असहुल कुतुब इबादा किताबिल्लाह अल जामिउ सहीहुल मुस्नद ले अबी अब्दुल्लाह मोहम्मद इब्न इस्माइल अल बुखारी, वो अल जामिउ सहीह अल मुस्नद अल मुख्तसर मिन हदीसि रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व सुननी व अय्यामिही, जो इमाम अबू अब्दुल्लाह मोहम्मद इब्न इस्माइल अल बुखारी रहमतुल्लाह अलैहि की तस्नीफ है, कुरान मजीद के बाद दीन के अंदर सही तरीन किताब ये सही बुखारी है। उम्मत के उलमा का इस बात के ऊपर इत्तेफाक है और ये मकाम और मर्तबा अगर इस किताब को मिला है तो ये ऐसे ही नहीं कि लोगों ने ऐसे ही जैसे आज का दौर है ऐसे ही तालिब इल्म आदमी को अल्लामा बना देते हैं और जिसने कोई थोड़ा बहुत हदीस का शरफ रखा है और हदीस से ताल्लुक़ रखा है उसे मुहद्दिस बना देते हैं और उसे शेखुल हदीस बना देते हैं। मेरे जैसा तालिब इल्म आदमी जो तालिब इल्मों का खादिम है इसको लोग उसने जन के साथ मुहद्दिस भी कह देते हैं और शेखुल हदीस भी कह देते हैं। सच्ची बात यह है कि ना तो मैं शेखुल हदीस हूँ और ना मैं मुहद्दिस हूँ, मैं तो हदीस का तालिब इल्म अदना तालिब इल्म हदीस का। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुहद्दिसीन से मोहब्बत करने वाले लोगों में शामिल फरमाए और मुहद्दिसीन की जमात के साथ कल क़यामत को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इकट्ठा फरमा दे, अल्लाह उनका साथ नसीब फरमा दे। क्यों? इसलिए कि ये मुहद्दिसीन वो जमात है जिन्होंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत और रिसालत का रिकॉर्ड और नबूवत और रिसालत का पूरा पूरी दस्तावेज महफूज करके उम्मत के सामने रखी है और अब आप जान सकते हैं इन अहादीस की रोशनी में, अहादीस सहीहा की रोशनी में कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी क्या थी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत क्या थी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत क्या थी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िंदगी के मामूलात को अंजाम देने का सरंजाम देने का तर्ज़ अमल क्या था, ये सारी चीज़ें आज आपके सामने महफूज है और आप बड़ी रोशनी के अंदर और पूरी बसीरत के साथ और पूरी आगही के साथ इस चीज़ को जान सकते हैं, इस चीज़ को मालूम कर सकते हैं, देख सकते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह काम कैसे किया था, रोज़ा कैसे रखा था, हज कैसे किया था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात का क़याम कैसे करते थे, दिन में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मामूलात क्या होते थे, आपके खुतबे का अंदाज क्या था, आपके मवाइज क्या होते थे, ये सारी चीज़ें हदीस के अंदर महफूज हैं और यही रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत और रिसालत का पूरा रिकॉर्ड है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान उतारा उसको भी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने महफूज कर दिया। किन के जरिए? इन कुरान के हाफिज़ों के जरिए। कारी साहब की आप तिलावत सुन रहे थे इनसे पहले, क्या नाम था कारी साहब का? कारी काशिफ साहब। आँखों से माजूर थे लेकिन दिल को, ये दिल की अल्लाह ने आंखें दी हैं, कुरान मजीद के हाफिज हैं, बैठ जाए तो अलिफ लाम मीम से शुरू करेंगे आखिर तक कुरान एक मजलिस में ख़त्म कर देंगे, ऐसे कुरान के हाफिज, इनके जरिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान की हिफाजत फरमाई है। बाकी कुरान मजीद किसी एक जगह पर किसी पहाड़ के ऊपर किसी बड़ी चट्टान के ऊपर सारा लिखा हुआ मौजूद हो कि वहाँ से लोग नकल करके फ़ोटो उतार के या उसको देख देख के नकल कर लें, ऐसे भी कुरान महफूज हुआ? कुरान मजीद अल्लाह ने महफूज किया तो कैसे? बल हुवा आयातुन बय्यिनातुन फी सुदूरिल्लज़ीना उतुल इल्म, अहले इल्म के सीनों में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान को महफूज किया। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिखना भी नहीं जानते थे, पढ़ना भी नहीं जानते थे। वला तखुतु बियमीनी फमा कुंत तत्लु मिन क़ब्लिही मिन किताबिन वला तखुतु बियमीनी, मेरे नबी आप ना पहले पढ़ सकते थे ना लिख सकते थे, हमने आप पर यह कुरान उतारा और आपको पढ़ाया और ऐसा पढ़ाया सदुकरी का फला तनसा कि आप भूले गए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इन्ना अलैना जमा हुआ कुराना, आपके सीने में इस कुरान को महफूज कर देना
और फिर आपकी जुबान पे इसको उसी तरह जारी कर देना जैसे अल्लाह ने पढ़ा है। फैजा कराना उफत्तबे कुराना, जैसे अल्लाह ने पढ़ा वैसे जिब्रील ने सुना और आगे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वैसे ही सुनाया जैसे अल्लाह से सुन के आए, और अल्लाह ने जिब्रील के पढ़ने को अपना पढ़ना करार दिया क्योंकि वो बिल्कुल वैसे ही था जैसे अल्लाह रब्बुल इज्जत ने पढ़ा था, ऐसे ही पढ़ा था। अल्लाह ने तिलावत की निस्बत भी अपनी तरफ फरमाई, तिलका आयातुल्लाह नतलूहा अलैका बिलहक, और किराअत की निस्बत भी अपनी तरफ फरमाई, फाइदा करानाहु, जब हम इसको पढ़ें और जिब्रील के जरिए हमारी किराअत आप तक पहुंचे, फतबे कुराना, तो फिर उसी किराअत और उसी कुरान की आप पैरवी करें और उसी के मुताबिक पढ़ें। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी तरह पढ़ते थे और उसी तरह पढ़ाते थे, और जिनको पढ़ाते थे उनके बारे में भी ये गवाही दी अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुरान पढ़ने वाले वो खुश नसीब से आगी है। फरमाते हैं कि 70 सूरतें हैं कुरान मजीद की ऐसी जो वही नाजिल हुई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीने में वो कुरान महफूज हो गया और आपकी जुबान अक़दस पे जारी हुआ, और सबसे पहला शागिर्द जिसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वो सूरत सुनी वो अब्दुल्लाह बिन मसूद। 70 सूरतें ऐसी हैं, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके बारे में फरमाया है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो चाहता है कि कुरान उस तरह पढ़े जिस तरह अल्लाह ने उतारा है तो वो उस तरह पढ़े जैसे अब्दुल्लाह बिन मसूद पढ़ते हैं, जैसे अब्दुल्लाह बिन मसूद पढ़ते हैं। तो सहाबा ऐसे ही पढ़ते जैसे जिब्रील ने पढ़ा वैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ा, और जैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ा सहाबा वैसे पढ़ते थे, और आज तक ये कुरान उसी तरह पढ़ा जा रहा है, कुरान महफूज नहीं। और कुरान के साथ अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये भी जिम्मेदारी ली कि सुम्मा इन्ना अलैना बयाना, फिर कुरान का बयान भी हमारी जिम्मेदारी है, हम इसको बयान करेंगे। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाया वानजलना इलैका ज़िक्रा लितुबय्यिन लिन्नासि मा नुज़िला इलैहिम वलअल्लहुम यतफक्करून, सूरतुन नहल 14वां सिपारा, कि हमने आप पर यह जिक्र कुरान उतारा लितुबय्यिन लिन्नासि मा नुज़िला इलैहिम, जो लोगों पर उतारा गया है आप इसको बयान कर दें। बयान का माना होता है खोल देना, वाज़ेह कर देना, आश्कार कर देना, किसी चीज़ को उजागर कर देना, किसी चीज़ को बिल्कुल इस तरह खोल कर बयान कर देना कि उसमें कोई इबहाम और इल्तिबास और किसी किस्म की कोई शक व शुबे वाली बात न रहे, हर चीज़ रोशन हो। तो अल्लाह ने इसका बयान भी अपने ज़िम्मे लिया और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर ये बयान भी उतारा, और इसका नाम अल्लाह ने कुरान में क्या रखा, अल-हिक्मा। वअंज़लल्लाहु अलैकल किताबा वल-हिक्मा, अल्लाह ने इसका नाम हिकमत रखा, और हिकमत का माना हम लोग आमतौर पर क्या करते हैं, दानाई। लेकिन हिकमत का सही माना जो है, जो हिकमत के लफ्ज को सही मानों में ताबीर करता है, वो ये है कि हिकमत उस सलाहियत और उस मलके को कहते हैं जिस मलके के साथ इंसान सही बिल्कुल हकीकत वाकया के मुताबिक सोचे और हकीकत वाकया के मुताबिक बोले और हकीकत वाकया के मुताबिक अमल करे। हकीकत नफ्सुल अमरी यानी जो असल हकीकत वाकया है उसके मुताबिक सोच भी हो, उसके मुताबिक कौल भी हो और उसी के मुताबिक अमल भी हो, और ये अल्लाह की रहनुमाई के बगैर नहीं हो सकता, इसलिए कि वही है आलिमुल गैबी व शहादा, जाहिर चीज़ों को भी जानने वाला गैबी चीज़ों को भी जानने वाला, और जब तक वो रहनुमाई ना करे तो किसी को रहनुमाई नहीं मिलती। मैयहदिल्लाहु फहुवल मुहतद, जिसको अल्लाह हिदायत दे हिदायत उसको मिलती है, मैयहदिल्लाहु फहुवल मुहतदी, उसी को हिदायत मिलती है जिसको अल्लाह हिदायत दे, और वही है जो हक की तरफ हिदायत करता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत जो है हक की तरफ रहनुमाई करने वाले हैं, और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से हक की तरफ जो रहनुमाई की गई है, कुलिल्लाहु यहदी लिल हक, कुल हल मिन शुरकाइकुम मन यहदी लिल हक, कुलिल्लाहु यहदी लिल हक, अल्लाह रब्बुल इज्जत हक की तरफ रहनुमाई करते हैं, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस हक के ऊपर कायम हैं।
فتوکل اللہ انک علی الحق المبین, حق مبین کے اوپر ہے آپ, اسی کے مطابق چل رہے ہیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فام نبوت, وہ اراد نبویہ یا وہ اراد الہیہ جس کے بارے میں اللہ نے قرآن مجید میں فرمایا, انا انزلنا الیک الکتاب لتحکم بین الناس بما اراک اللہ, ہم نے آپ پر یہ کتاب اتاری تاکہ آپ لوگوں کے فیصلے کریں, بما اراک اللہ, اس رویت کے ساتھ, اس بصیرت کے ساتھ, اس علم کے ساتھ, اس حکمت کے ساتھ جو اللہ نے آپ کو عطا کیا, اور وہ حکمت اللہ نے نازل فرمائی ہے. وانزل اللہ علیک الکتاب والحکمہ, اور یہ حکمت جو ہے یہ پڑھی جاتی ہے, اس کی تلاوت بھی ہوتی ہے. وذکرنا ما یتلا فی بیوتکن من آیات اللہ والحکمہ, سورہ احزاب میں 22 سپارے کے شروع میں اللہ رب العزت نے فرمایا, وذکرنا ما یتلا فی بیوتکن من آیات اللہ والحکمہ, اللہ کی آیتیں بھی پڑھی جاتی ہیں اور حکمت بھی پڑھی جاتی ہے. وہ حکمت کیا ہے جو اللہ رب العزت نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سکھایا, بتایا, آپ کی زبان پر جاری کیا؟ کچھ دعائیں ہیں, کچھ اذکار ہیں, کچھ عبادات ہیں, کچھ احکام ہیں, کچھ نواہی ہیں جو اللہ رب العزت نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان پر جاری کیے, اور وہ دین کی صحیح صحیح تعبیر ہے, 100% صحیح تعبیر ہے دین کی, وہی جو اللہ نے اتاری ہے اور اسی کی پیروی کا اللہ نے حکم دیا ہے. اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم ولا تتبعوا من دونہ اولیاء, جو اللہ نے وہی اتاری ہے اسی کی پیروی کرو, اور اس کے علاوہ جو کچھ ہے یہ دین کے اندر قابل پیروی نہیں ہے, قابل اتباع نہیں ہے, یہ دین نہیں ہے. دین وہی ہے جو اللہ نے اتارا ہے. واتبع ما یوحى الیک من ربک, اور دین کے اندر نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو کہتے تھے, ما ینطق عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا, اپنی مرضی سے نہیں کہتے تھے, اپنی چاہت سے نہیں کہتے تھے, اللہ کی وحی سے کہتے تھے, اور جو عمل کرتے تھے وہ اپنی مرضی سے کرتے تھے. نہیں, ان اتبع الا ما یوحا الیہ, حکم بھی یہ تھا, واتبع ما یوحا الیک من ربک, جو اللہ کی طرف سے وحی ہے اس کی پیروی کرو, اور آپ کا عمل بھی یہ تھا, ان اتبع الا ما یوحا الیہ, میں صرف وحی کی پیروی کرتا ہوں, عمل بھی وحی کے اوپر کرتے تھے. تو یہ حکمت یعنی صحیح فکر, صحیح فیصلے کی قوت اللہ کی اراد سے, اللہ کی بخشی ہوئی بصیرت سے, اللہ رب العزت کی بخشی ہوئی علمی صلاحیت سے, صحیح سوچنا, صحیح فیصلہ کرنا, صحیح بات کرنا, صحیح عمل کرنا, یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام تھا, اور اسی کو اللہ رب العزت نے اللہ اکبر عصمت قرار دیا ہے کہ یہ پیغمبر معصوم ہے. اِنَّكَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ عَلَىٰ صِرَاطِ مُسْتَقِيمِ, میرے نبی تو اللہ کا رسول ہے اور آپ صراط مستقیم کے اوپر گامزن ہیں, صراط مستقیم کے اوپر کھڑے ہیں, صراط مستقیم کے اوپر چل رہے ہیں. بَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَىٰ صِرَاطِ مُسْتَقِيمِ صِرَاطِ اللَّهِ الَّذِي لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ, اور آپ رہنمائی بھی صراط مستقیم کی طرف کرنے والے ہیں. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر جو حکمت, اور اسی کو سنت کہا جاتا ہے اور اسی کو حدیث کہا جاتا ہے, جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بات سنائی جاتی ہے, بتائی جاتی ہے, نقل کی جاتی ہے تو یہ حدیث ہے, اور جب اس پر عمل کیا جاتا ہے تو وہ سنت ہے, اور سنت بھی جب نقل کی جائے گی تو وہ کیسے نقل کی جائے گی, زبان سے بھی نقل کی جائے گی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کیا, ایسے نماز پڑھی, ایسے وضو کیا. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وضو سنت, حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز حضرت وائل بن حجر بیان کرتے ہیں, ابو حمید ساعدی بیان کرتے ہیں, ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں, عبداللہ ابن عمر بیان کرتے ہیں, عبداللہ ابن عمر بیان کرتے ہیں, بہت سارے صحابہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کی جزئیات بیان کرتے ہیں, وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت, آپ کا عمل ہے. جب بیان کی جائے گی تو حدیث ہے, جب عمل کیا جائے گا تو وہ سنت. تو حدیث اور سنت ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں, اور یہ اللہ ہی ہدایت دے اور اللہ سمجھ دے آج کل کے ان دانشوروں کو اور آج کل کے ان سکالروں کو جو یہ کہتے ہیں کہ جی سنت تو دین کے اندر حجت ہے لیکن حدیث جو ہے یہ تعریف ہے. اللہ کے بندو, اور تو اللہ نے تو قرآن کو بھی حدیث کہا ہے, اب یہی حدیث ان بعد اللہ و آیاتہ یؤمنون, اللہ رب العزت کی اس بات کے بعد
جو اللہ رب العزت نے اللہ نزل آخر الحدیث کی شکل میں ان اصدق الحدیث کتاب اللہ کلام اللہ اور اصل کلام کلام اللہ اصدق الحدیث کتاب اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اصدق الحدیث کہا اور اللہ نے قرآن میں بھی کہا کہ من اصدق من اللہ حدیث قرآن یہ بھی حدیث ہے اور اس کو بھی اللہ رب العزت نے حدیث قرار دیا ہے ابھی یہ حدیث ان بعد ہوئی مینون اس حدیث کے بعد قرآن کے بعد کس حدیث پر وہ ایمان لائیں گے تو قرآن بھی اللہ کی حدیث ہے یہ اللہ کی بات ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین وہ بھی وہی ہیں یہ بھی اللہ کی طرف سے آپ کو سکھائے گئے بتائے گئے دین کے اندر اپنی مرضی سے کوئی بات بھی آپ نے کی یہ بھی وہی ہے اور جو آپ نے عمل کیا یہ بھی وہی کی روشنی میں عمل کیا ہے اور جس چیز پر آپ نے کسی کو برقرار رکھا ہے تقریر فرمائی ہے اس کی تائید کی ہے اور اس کو دین کے اندر برقرار رکھا ہے بدلا نہیں انکار نہیں کیا منع نہیں کیا اس کی تردید نہیں کی وہ بھی وہی کے ساتھ ہے کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دین کے اندر کوئی عمل اپنی مرضی سے نہیں ہوتا تھا اس میں اللہ کی تائید اللہ کی تصدیق اور اللہ رب العزت کی رہنمائی شامل ہوتی تھی اللہ کی رہنمائی شامل ہوتی تھی اور یہ ساری چیزیں حدیث ہیں اور یہ سنت ہے اور امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس کتاب کا نام الجامع رکھا الجامع الصحیح جامع کا معنی ہے دین کی تمام ضروریات کو اپنے اندر سمیٹنے اور سمونے والی جتنی دین کے معاملے میں ضرورت ہے وہ قرآن و سنت میں بیان کر دی گئی قرآن و سنت میں بیان کر دی گئی ہے اور اس کتاب کے اندر امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے الجامع سب کو اکٹھا کر دیا ہے اور کمال کی بات یہ ہے کہ قرآن مجید وہ کتاب ہے جس کے اندر اللہ رب العزت نے پہلی ساری آسمانی کتابوں کی جو وحی تھی اور انسانیت کے لیے اس کی ضرورت تھی قیامت تک آنے والی انسانیت کے لیے دین کی رہنمائی کے لیے جس وحی کی ضرورت تھی اللہ رب العزت نے اسے مکمل اور مفصل اور آسان شکل میں قرآن مجید کے اندر اللہ رب العزت نے محفوظ کر دیا اور قرآن کے بارے میں کیا کہا وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ وَهُدًى وَرَحْمَةً وَبُشْرَى لِلْمُسْلِمِينَ سورۃ النحل 14 سپارہ کہ ہم نے آپ پر یہ قرآن اتارا تبیان لکل شیء ہر چیز کی وضاحت کرنے والے تو قرآن تبیان ہے اور حدیث قرآن کا بیان ہے حدیث قرآن کا بیان ہے اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے قرآن بھی دیا حکمت بھی دی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رہنمائی بھی کی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جس دین و شریعت کے اوپر اللہ رب العزت نے کھڑا کر دیا اللہ نے فرمایا کہ آپ نے اسی کے اوپر کھڑے رہنا ہے اسی کے اوپر قائم رہنا ہے اسی کے اوپر چلنا ہے اسی کے مطابق زندگی گزارنی ہے اور لوگوں کی بھی رہنمائی کرنی ہے ثم جعلناک علی شریعۃ من الامر فاتبعها ولا تتبع اهواء الذین لا یعلمون اسی شریعت کی پیروی کرنی ہے جو اللہ نے آپ کو دی ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی کی پیروی کرتے تھے اسی کی رہنمائی دیتے تھے اور اسی کے اوپر چلتے تھے خود بھی اس کی پیروی کرتے تھے وانا اول المسلمین میں سب سے پہلے ماننے والا ہوں اور لوگوں کو بھی یہی کہتے تھے کہ لوگو ومن یسلم وجہہ الی اللہ وهو محسن فلہ اسلم اللہ کے فرما بردار بن جاؤ اور جو اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دے وهو محسن اخلاص اور صدق کے ساتھ دین کا سچا پیروکار کر دے فقد استمسک بالعروۃ الوثقی اس نے مضبوط سہارا تھام لیا جو دنیا میں بھی اس کو راہ راست کے اوپر رکھے گا اور برزخ میں بھی وہ اس کی حفاظت کرے گا کہ وہ دین کے اوپر قائم رہے گا اور قیامت والے دن بھی یہ سہارا اس کا اللہ کی بارگاہ میں بھی اس کو سرخرو کرے گا اور اس کو جنت میں لے جائے گا فقط استمسک بالعروۃ الوثقی یہ دین ہے حدیث دین ہے اور اللہ نے اس کی حفاظت کی ہے جیسے قرآن کی حفاظت اللہ نے حفاظ قرآن قراۃ القرآن قراء قاری ان کے ذریعے اللہ رب العزت نے قرآن کی حفاظت کی اور اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے یہ قراء آج بھی قرآن کے حافظ ہیں یقین جانیے جب ان کا ضبط دیکھتے ہیں اور چھوٹے چھوٹے بچے ان کا امتحان ہوتا ہے اور ان کے امتحانوں میں بیٹھنے کا موقع ملتا ہے انسان حیران ہو جاتا ہے پوچھتے ہیں استاد یہ آیت پڑھو اس سے پہلی آیت کیسے ہے اس سے بعد والی کیسے ہے اس کی اوپر والی آیت پڑھو اس کے نیچے والی آیت پڑھو اسی طرح پڑھتے ہیں ماشاءاللہ آپ یہ جو آپ کے پاس کمپیوٹر ہوتا ہے اس میں آپ جیسے کلک کر کے ہر چیز نکال لیتے ہیں
इसी तरह अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इन हाफिजों को भी ज़हन दिए होंगे कुरान के हाफिज हैं, और आज हदीस के उस तरह के हाफिज तो नहीं रहे, ये हमारी कमज़ोरी है। लेकिन हमारे बुजुर्गों में अल्हम्दुलिल्लाह नबीना होने के बावजूद हाफिज अब्दुल मन्नान वज़ीराबादी रहमतुल्लाह अलैह जो हमारे सारे सिलसिले के मुहद्दिस पंजाब थे, हमारा सिलसिला सनद उनके साथ मिलता है और उनकी वसातत से मियां नज़ीर हुसैन देहलवी रहमतुल्लाह अलैह के साथ जाकर मिलता है। वो कुतुबे सित्ता के हाफिज थे, हाफिज थे सनद के साथ, हाफिज थे सनद के साथ, हाफिज थे। और हमारे उस्तादुल असातिज़ा हज़रत हाफिज मोहम्मद साहब गोदवी रहमतुल्लाह अलैह वो भी इन हदीसों के हाफिज थे, और वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह भी उनके शागिर्द थे, और वो कहते थे कि अल्हम्दुलिल्लाह मुझे फतुल बारी सारी मेरे ज़हन में है, फतुल बारी सारी मेरे ज़हन में है। ऐसे लोग मौजूद थे और अभी भी अल्हम्दुलिल्लाह हमारे शागिर्दों के अंदर भी ऐसे हैं जिनको हमने कहा कि कुरान याद कर लो, उन्होंने खुद ब खुद कुरान याद किया, थोड़े अरसे में याद कर लिया। और मैंने दो तीन शागिर्दों को कहा कि आप बुखारी याद कर लें, उन्होंने सही बुखारी याद कर अल्हम्दुलिल्लाह मेरा अल्लाह का फजल है। आज भी लोग ऐसा कर सकते हैं और करते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह मौजूद हैं। और अरबों के अंदर और शराकता के अंदर तो सच्ची बात है, वहाँ चूँकि हिफ्ज का रिवाज है और वहाँ किताबें हिफ्ज करते हैं, वाकईतन ऐसे लोग मौजूद हैं जो रिजाल की किताबों के भी हाफिज हैं, हदीस की किताबों के भी हाफिज हैं, और माल इस्नाद हाफिज हैं, माल इस्नाद हाफिज हैं। ये कारी काशिफ साहब, काशिफ साहब, कारी काशिफ साहब नबीना है, कुरान के हाफिज है, एक आलिम है, शायद नट पे आप लोगों ने भी देखा होगा, जहाद उसका नाम है, जहाद। वो मुसनद इमाम अहमद और कुतुब तिसा यानी मुवत्ता, सही बुखारी, सही मुस्लिम, सुनन दारवी, सुनन अबू दाऊद, जामे तिर्मिज़ी, सुनन नसाई, इन सारी किताबों का हाफिज है और नाबीना है, नाबीना है। अल्लाह अकबर। तो ये हदीस का हिफ्ज आज भी मौजूद है, और जो लोग हदीस का शौक रखने वाले हैं अल्हम्दुलिल्लाह वो हदीसें याद करते हैं, हदीसें याद करते हैं। आप लोग भी बेटा इस पर मेहनत करें और हदीसें याद करके मुहद्दिसीन के साथ में शामिल हों। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह अपने उस्ताद मोहम्मद बिन सलाम अल बेकंदी, मोहम्मद बिन सलाम अल बेकंदी रहमतुल्लाह अलैह, ये बुखारे के उनके उस्ताद हैं। उज़्बेकिस्तान का इलाका जो है समरकंद, बुखारा, ताशकंद वगैरह, उसी इलाके में बेकंद भी है, ताशकंद समरकंद ये उसी इलाके में बेकंद भी है। तो वहाँ के रहने वाले थे, तो उनके पास इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह पढ़ा। उनसे मिलने के लिए एक सुलैम इब्ने मुजाहिद मुहद्दिस थे और आलिम थे, वो गए और उनसे मिलने के लिए गए, तो उनके इमाम बुखारी के उस्ताद मोहम्मद बिन सलाम ने कहा अभी आप थोड़ी देर पहले आ जाते तो आपकी मुलाकात एक ऐसे नौजवान से करवाते जिसको 70,000 हदीसें याद हैं, 70,000 हदीसें याद। कहने लगे 70,000 हदीसें याद है उसको, मैं तो उसको देखना चाहता हूँ। उन्होंने कहा तो उठ के चला गया, उसने पीछा किया, पता करवाया, इमाम बुखारी से मुलाकात हो गई और इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की अभी दाढ़ी निकल रही है, अभी दाढ़ी निकल रही है, बड़ी उम्र नहीं है, नौ उम्र है, नौखेज और नौजवान है। तो वो कहने लगे आप हैं जिसके बारे में कहते हैं कि 70,000 हदीसें याद हैं। कहने लगे अल्हम्दुलिल्लाह 70,000 हदीसें याद हैं, उनकी असानीद भी याद हैं, और जो असानीद के रिजाल हैं उनके बारे में ये भी पता है कि उसकी जाए विलादत कौन सा है, उसकी पैदा होने की जगह कौन सी है, साल कौन सा है, वफात कब हुई, उसके हालात क्या है, उसका ख़ानदान क्या था, उसके ज़िंदगी के पूरे वाक़यात से भी बाखबर हूँ मैं अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। ऐसे लोग हदीसें याद करते हैं, और ये हदीसें ऐसे याद हो के हम तक पहुँची हैं, सिर्फ लिखने से याद हो जाता है। लोग कहते हैं जी लिखी नहीं गई, और किताबें लिखी हुई, तौरात लिखी हुई मौजूद है, उनके बेशक बदली हुई है, लेकिन बताओ कि दुनिया में तौरात का हाफिज है, कोई इंजील का हाफिज है, कोई ग्रंथ का हाफिज है, नहीं है। ये इस्लाम ने मुसलमानों को ये जज्बा दिया कि इन्होंने अल्लाह के कलाम को भी महफूज कर दिया, और अल्लाह के कलाम की बयान और उसकी शरह और उसकी तफसीर जो हिकमत और सुन्नत की सूरत में अल्लाह ने अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल फरमाई, इसको भी उन्होंने कुरान की तरह सीनों में महफूज कर दिया। ये उम्मत मुस्लिमा का इम्तियाज है, ये उम्मत मुस्लिमा का इम्तियाज और उसकी खसूसियत है, ये उसका एहतिसास है, पूरी दुनिया के अंदर इसकी मिसाल नहीं मिलती। लोग याद करते हैं चीज़ें, लेकिन मुसलमानों में जितनी किताबें याद करने वाले लोग हैं इंसान हैरान हो जाता है। अदब की किताबें, शेर की किताबें,
और अल्लाह ने हाफजा उनको ऐसा दिया हुआ था। हजरत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि 100-100 शेर का कसीदा, कुरान तो याद ही था, हदीसें तो याद ही थी, कहते हैं 100-100 शेर का कसीदा मैं शायर की जुबान से सुनूं और मैं उसी वक्त उसको दोहरा सकता हूं, एक शेर भी आगा पीछे नहीं होगा। अल्लाह ने इनको ऐसे हाफजे दिए, क्यों? इसलिए कि अल्लाह ने इनसे दीन की हिफाजत का काम लेना था, अल्लाह ने इनसे दीन की हिफाजत का काम लेना। इन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाज सुने और उन्हें महफूज कर लिया, सीने में भी महफूज कर लिया और अमल में भी महफूज कर लिया, जो देखा उसको अपनी जिंदगी का हिस्सा बना लिया, कौल में भी महफूज कर लिया और अमल में भी महफूज कर लिया, और फिर इसको ऐसे ही कौल में भी आगे नकल किया जैसे अल्लाह के रसूल ने फरमाया था। अल्लाह अकबर। अभी कल की बात है, मैं मुताला कर रहा था नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सफ़र का, जब तबूक का सफ़र किया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तबूक के सफ़र के बारे में हज़रत अबू क़तादा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आपके साथ थे और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पीछे रह गए, काफले वाले आगे निकल गए। बहुत बड़ा लश्कर था, बहुत बड़ा लश्कर था, हज़ारों का लश्कर था, 30,000 तादाद बताते हैं सीर के उलमा, 30,000 का लश्कर था। अल्लाह के रसूल पीछे रह गए, काफले वाले आगे निकल गए, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, चूंकि लंबा सफ़र था, 900,000 मील का सफ़र था मदीने से तबूक का, और गर्मी का मौसम था, सहरा का सफ़र था, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थके हुए थे। हज़रत अबू क़तादा कहते हैं कि मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ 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 कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत करूँ और आपकी देखभाल करूँ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहीं गिर न जाए, नींद आए गिर न जाए। तो कहते हैं एक दफ़ा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नींद आई, आपको भूख आई और आप ऐसे झुक गए, मैं करीब आके जगाने के बगैर आपको सहारा दे के सीधा कर दिया और मैं फिर आपके साथ ही चलता रहा। अगली दफ़ा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नींद आई, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे ही झुके, पहले से ज़्यादा झुक गए, फिर मैंने सहारा दिया और आपको सीधा कर दिया, और तीसरी दफ़ा भी ऐसा ही हुआ। फिर तो कह रहा ऐसी सूरत थी कि शायद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नीचे गिर जाए, मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सहारा दिया और आप उठ गए, और आप कहने लगे कौन? मैंने कहा अबू क़तादा। कब से मेरे साथ हो या रसूलल्लाह? जब से आप चल रहे हैं आपके साथ, मैं आपके साथ, अल्लाह। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, आपके पास छोटा सा एक बर्तन था मीज़ा, जैसे हमारे करवा नहीं होता, ये लोटा होता है जिसमें पानी थोड़ा सा वजू के लिए होता है, फरमाया इसमें वो पानी है लाओ, थोड़ा सा पानी था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो पानी पिया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इसकी अल्लाह ताला ने बड़ी शान बनाई हुई है, ये कल देखना इसका रंग और इसकी शान, अल्लाह ताला इसको क्या आज़मत देते हैं, ये मेरे लोटे को जिसमें थोड़ा सा पानी है, अल्लाह अकबर। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फिर पीछे से लश्कर को मिले और वहाँ जाके लोगों को देखा कि दोपहर के वक़्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ पहुँचे, दोपहर के वक़्त आप वहाँ पहुँचे, लश्कर वाले सोच रहे थे कि अल्लाह के रसूल आगे निकल गए, हज़रत अबू बकर और हज़रत उमर ने कहा कि आगे नहीं निकले, वो आगे नहीं निकलते, वो पीछे पीछे चलते हैं, वो पीछे पीछे चलते हैं, निगाहबानी करते हुए साथियों को, कमज़ोरों को साथ लेकर चलते हैं, पीछे आ रहे हैं, और अल्लाह के रसूल पीछे से ही पहुँचे। तो एक अंसारी ये वाकया बयान करने लगा, एक अंसारी वाकया बयान करने लगा, और उस वाकया के अंदर जो शरीक थे उस वक़्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे, सिर्फ 9-10 आदमी नबी सल्लम के साथ थे, बाकी सारा लश्कर आगे था, तो उबई इब्न काब थे उनमें, वो कहने लगे मियाँ ये जो बयान करने लगे हो ज़रा देख के बयान करना, जो उसमें शरीक था मैं भी हूँ। उसने कहा जी मैंने जैसे सुना है वैसे ही बयान करूँगा, और उसने ठीक ठीक पूरा तफसील के साथ वाकया बयान किया, एक चीज़ की भी कमी पेशी नहीं की, उन्होंने शाबाश दी, उन्होंने कहने लगे वाकई मैं उसका ऐनी शाहिद हूँ, और जो तूने बयान किया है ये बिल्कुल जू का तू है, जैसे हुआ था तूने वैसे ही बयान किया, कोई चीज़ घटाई नहीं, कोई चीज़ बढ़ाई नहीं, ये तो एक है, सारी हदीसें ही ऐसी। अबू हुरैरा की हदीसें, हजरत जाबिर रजी अल्लाह तआला अन्हु की हदीसें, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पूरे हज का वाकया जिक्र किया है, उनका मनसक है, वो मदीने से निकले, पूरा हज किया, वापसी तक का पूरा सफ़र हजरत जाबिर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने बयान किया, इसी तरह अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला ने बयान किया, पूरे पूरे वाकया जो है वह ऐसा रिकॉर्ड है कि किसी चीज़ की कमी बेशी नहीं की, और किताबों के अंदर मौजूद है, और उनको हिफ्ज़ भी था और उसी के मुताबिक वो बयान भी करते थे। तो अल्लाह ताला ने इस इल्म की हिफाजत की है मुहद्दिसीन के ज़रिए।
और इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह वो मुहद्दिस थे जो कहते हैं कि मैंने 6 लाख हदीसें जमा की, 6 लाख हदीसें जमा की, और उनके यहाँ हदीस का जो मफहूम था वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस तय्यबा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुतहरा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारक, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जितने भी हालात थे, आपकी शक्लो सूरत कदो कामत रंग ढंग, ये सारी चीज़ें हदीस में आती हैं। और इसी तरह फिर सहाबा की, इसी तरह फिर ताबेईन की, ये सारी चीज़ें मिलकर 6 लाख बनती हैं। और इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह को सहाबा के और ताबेईन के अकवाल भी याद थे, और सिर्फ अकवाल ही नहीं याद थे, कहते थे कि जितने कौल मुझे याद हैं मुझे ये भी मालूम है कि कुरान की किस आयत से दलील ली है और किस हदीस से दलील ली है, मुझे इनकी दलाइल का भी पता है, दलाइल का भी पता है। इस तरह इलम को उन्होंने जमा किया था, सरसरी इलम नहीं था उनका, ऐसे ही ऊपर से तैरते हुए गुजर गए, नहीं गहराई में उतरते थे। उनके साथी इमाम दारमी रहमतुल्लाह अलैह वो फरमाते हैं, अल्लाह अकबर, इमाम अब्दुर्रहमान दारमी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह इलम की गहराई में उतरते थे, कुरान पढ़ते थे वो भी बड़ी बहुत गहराई में उतर कर, बहुत समझ कर, और हदीस का भी मुताला करते थे तो इसी तरह बहुत गहराई के साथ मुताला करते थे। और कहते हैं कि मुझे 1 लाख सही हदीसें याद हैं और 2 लाख गैर सही भी याद की हुई हैं, ताकि धोखा ना खा जाए कोई और कोई चक्कर ना दे दे कि ये भी हदीस है, उनका भी पता है कि ये खोटा चिक्का है और ये खरी बात है, ये खरी बात है। सही भी याद है 1 लाख और 2 लाख जो है वो गैर सही भी याद की हुई है, इसलिए कि कोई धोखा ना दे सके। 6 लाख हदीसों का जिसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस, सहाबा के अकवाल, ताबेईन के फतावा और उनकी तशरीहात और उनके बयान, ये सारी चीज़ें उन्होंने जमा की और उनमें से इंतखाब करके 16 साल की मुद्दत के अंदर इस किताब को उन्होंने जमा किया। और उनका तरीका यह था कि हर किताब को 3 मरहलों में मुकम्मल करते थे, पहले उसका इल्मी लवाजमा और इल्मी मवाद जमा करते थे, इसको कहते हैं जमउल मादा, के मादा इल्मिया जो है उसको जमा किया और फिर उसको तरतीब दिया, और तरतीब देने के बाद फिर उसकी छान खटक की, उसको देखा भाला और उसकी तमयीज़ की, अल्लाह अकबर। और ये तमयीज़ वाला अमल जो है ये सही बुखारी का कहाँ किया, हरमे मक्की में बैठकर, काबतुल्लाह के जिवार में, काबे के पड़ोस में। और जो इसके ऊपर अबवाब कायम किए, गौर करते रहते थे कि बाब का उन्वान क्या हो और इसके ऊपर क्या बाब कायम किया जाए, बाब के उन्वान कायम किए, और उनकी जो आखिरी नकल हुई इनकी इस किताब के अंदर वो रियाजुल जन्ना में बैठकर मस्जिद नबी में, अल्लाह। और कहते हैं कि मैंने इस किताब में जो हदीस आखिरी दफ़ा नकल की है उसको मैंने नकल करने से पहले गुस्ल किया है, मैंने उससे पहले वजू किया है, मैंने उससे पहले इस्तखारे की नमाज पढ़ी है और अल्लाह से दुआ की है, और जब मुझे पूरी तरह यकीन हो गया है कि ये हदीस बरहक है, अल्लाह के रसूल से साबित है, तो फिर मैंने उसको इस किताब में दर्ज किया। इतना एहतमाम किया इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने, और फिर इस एहतमाम के बाद अपने उस्तादों के सामने पेश कर दिया, इमाम अली बिन मदीनी के सामने, याहिया बिन मईन के सामने, अहमद इब्न हंबल के सामने, इन हजरात के सामने पेश किया, उन्होंने भी तस्दीक और तायीद की, चंद जगहों पर उन्होंने मुनाजा इजहार किया कि इस पे फी मुलाहजा या फी नज़र, इसमें दोबारा नज़रसानी की ज़रूरत है। लेकिन इमाम अहमद इब्न अदी अल-उकैली रहमतुल्लाह अलैह अपनी किताब, बड़े नक्काद हैं, बड़े सख्त किस्म के सख्तगीर नक्काद हैं, वो कहते हैं कि वहाँ भी इमाम बुखारी का मौक़िफ़ सही है, उनके उस्तादों का जो फी ये कहना है कि इस पर नज़रसानी की ज़रूरत है, उनकी बात इतनी मोतबर नहीं है, इमाम बुखारी की बात मोतबर है। तो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने यह किताब लिखी और इसके अंदर उन्होंने बाद नुस्खों के मुताबिक 93 और बाद नुस्खों के मुताबिक 97 और बाद नुस्खों के मुताबिक 100 किताबें जमा की, किताब बदल वही, किताबुल ईमान, किताबुल इल्म, किताबुल वुज़ू, किताबुल गुस्ल, किताबुल हैज, किताबुल तयम्मुम, किताबुल अज़ान, किताबुल मवाक़ित,
इस तरह जमा करते करते आखिर में पहुँचते हैं अल्लाह अकबर किताब व अखबार अहाद, किताब उल एहतिसाम बिल किताबी व सुन्ना, और किताब उल अहकाम, किताब उल एहतिसाम बिल किताबी व सुन्ना, और फिर किताब उल तौहीद व रद्द अल जहमियती व कदरिया, ये किताब, और इस पर फिर किताब ख़त्म करते हैं। 100 के करीब किताबें हैं और 3800 अबवाब हैं इस किताब के अंदर। 3800 अबवाब हैं, 3800 अबवाब कायम किए हुए, और हदीसें जो है इसकी अल्लाह अकबर आम तादाद जो है वो हमारी कितनी है, 5200 मेरा ख्याल 7265 ये तादाद है जो आम लिखी हुई है, ये सारी तादाद है अहादीस की। लेकिन जो इसमें गैर मुकर्रर अहादीस है वो तकरीबन 2500 है, वो तकरीबन 2500 है। तो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह हदीसों को तकरार के साथ लेके आते हैं, इसलिए कि इनसे मसाइल का इस्तिंबात करना होता है। और मैंने एक दफ़ा इसका अहतमाम किया कि मुत्ता इमाम मालिक को भी सामने रखा, किताबुल उलूम को भी सामने रखा, किताबुल इसार इमाम शाफी इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह को भी सामने रखा, और इसी तरह मुत्ता इमाम मोहम्मद को भी सामने रखा, और भी जो दूसरी किताबें हैं इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह की, अलजामुल सगीर, अलजामुल कबीर, असीरुल कबीर, असीरुल सगीर, अज़्यादात, इन सारी किताबों को सामने रखकर मैंने इनकी किताबों का भी जायज़ा लिया और इनके अबवाब का भी जायज़ा लिया। तो यकीन जानिए कि ये सारी किताबें जो थी 50 तक नहीं पहुँचती, 50 तक नहीं पहुँचती, और इमाम बुखारी की किताब में 100 किताबें, और जो अबवाब हैं इनके अंदर ये सारे को सैकड़ों तक पहुँचते हैं, और इमाम बुखारी के अबवाब जो हैं वो 3800 तक पहुँचते हैं। और आप इस बात का एहतमाम करें, मसाइल को जानने के लिए फिका की किताब की तरफ भी रुजू करके देख लें, और फिर सही बुखारी की तरफ रुजू करें, सही बुखारी के अंदर आपको मुकम्मल रहनुमाई मिलेगी। इसलिए कि इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह को पूछा गया कि क्या ज़िंदगी में जितने दीन के मसाइल इंसान को दरपेश हो सकते हैं और इंसान उनसे दो चार हो सकता है, उनके बारे में शरीयत के अंदर कुरान और हदीस के अंदर रहनुमाई मौजूद है? इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान और सुन्नत में क़यामत तक आने वाले तमाम हालात के लिए इंसानों की रहनुमाई का सामान रख दिया है, और वो रहनुमाई, हिदायत और उन मसाइल का हल कुरान और सुन्नत में मौजूद है। और शागिर्द ने पूछा क्या जाना भी जा सकता है? कहने लगे अल्हम्दुलिल्लाह जाना भी जा सकता है, जाना भी जा सकता है। हाँ एक बात ज़रूर है कि लोग आज कहते हैं जी इस मसले का शरीयत में हल नहीं है, लेकिन लोग हल कैसा चाहते हैं? लोग हल ऐसा चाहते हैं कि जी हम हराम काम भी कर लें और आप इसको जवाब की सनद दे दें, इसको जायज़ कर दें, कोई कौल तलाश करें, कोई हीला तवाला तलाश करें, कोई ऐसी सूरत निकालें किसी हीले हवाले से कि जायज़ हो जाए। भाई दीन हवीलों का नाम नहीं है, दीन तो इत्तिबा का नाम है, दीन तो नाम है या अय्युहल्लज़ीना आमनु ला तुक़द्दिमू बैन यदैल्लाहि व रसूलिही, अल्लाह और उसके रसूल से आगे भी नहीं बढ़ना, दाएँ भी नहीं जाना, बाएँ भी नहीं जाना, व अन्ना हाज़ा सिराती मुस्तकीमन फत्तबिरूहू व ला तत्तबिउस सुबुल, ये है मेरा सीधा रास्ता, इसी के ऊपर चलना है, दाएँ भी नहीं होना, बाएँ भी नहीं होना, आगे भी नहीं जाना, पीछे भी नहीं जाना, नक्शे कदम पर चलना है। जैसा कि इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह का रवैया था, एक मुहद्दिस ने इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह को ख्वाब में देखा, वो कहता है कि मैंने देखा एक रास्ता है जिस पर के अल्लाह के रसूल गुजर के गए हैं, और उसके पीछे मैं देखता हूँ कि अबू अब्दुल्ला मोहम्मद बिन इस्माइल बुखारी आ रहे हैं, और उनका कदम वहीं लगता है जहाँ अल्लाह के रसूल का कदम है, अल्लाह के रसूल के कदमों पे कदम रखते हुए उसी रास्ते पे चले जा रहे हैं। अल्लाह कहे देती है शोफी नक्श पाकि अभी इस राह से कोई गया, अल्लाह, और अल्लाह के रसूल का रास्ता तो रोशन रास्ता है, वाज़ेह रास्ता है। तरक्तुकुम अलल महज्जतिल बैज़ा लैलुहा व नहारुहा सवा, मैं तुम्हें ऐसे रोशन रास्ते के ऊपर छोड़ के जा रहा हूँ जहाँ रात और दिन दोनों बराबर हैं, अंधेरा है पूरा रोशन। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह इस रास्ते के राही थे, इसलिए इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने बहुत सारे मसाइल को समेटा है। तफसील में जाने का वक्त नहीं है, वक्त बहुत महदूद है, आप लोगों ने और भी सिलसिला इंशाअल्लाह किराबा अपने किरात का भी सिलसिला है, इसलिए बस मैं बात मुख्तसर करता हूँ। तो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने बदुल वही से इस बात किताब का आगाज़ किया है ये बताने के लिए कि हदीस वही है,
और अल्लाह ने अम्बिया अलैहिस्सलाम को सबको किताबें नहीं दी, सबको किताबें नहीं दी, बल्कि किताबों से पहले भी उन पर वही आती रही और फिर किताबें भी आई। फिरौन की तरफ अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मूसा अलैहिस्सलाम को मबूस फरमाया, इज़ाब इला फिरौन इन्नहु तगा, इज़ाब इला फिरौन इन्नहु तगा। मूसा और हारून दोनों को भेजा, फरमाया फिरौन की तरफ जाओ, और फिर फिरौन ने उनकी नाफरमानी की और उनको जुटला दिया और वो कहने लगा कि हाजा इल्ला सिहरुन मुफ्तरा, ये जो कुछ तुम पेश कर रहे हो ये तो जादू है जो तुमने इकट्ठा करके लोगों को सुनाते हो। तौरात कब मिली मूसा अलैहिस्सलाम को? जब फिरौन गर्क आब हो गया, गर्क के दरिया गर्क समंदर में गर्क हो गया और वो हिजरत करके सहराए सीना में चले गए, तो तब अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उनको तौरात अता फरमाई। तौरात से पहले जो वही थी वो क्या थी? वो हदीस थी, वो हिकमत थी। उसका इनकार करके फिरौन जो है वो अजाब का शिकार हुआ। और आज भी लोग जो है वो कहते हैं जी हमें कुरान बस है। अगर कुरान बस है तो कुरान मजीद तो कहता है कि मोहम्मद रसूलुल्लाह की इताअत करो, अतीउल्लाह व रसूल, कुल अतीउल्लाह व रसूल, सूरह आले इमरान है, कुल अतीउल्लाह व रसूल फइन तवल्लौ फइन्नल्लाह ला युहिब्बुल काफिरीन। अल्लाह उसके रसूल की इताअत करो, और अगर वो नहीं इताअत करते, मुंह मोड़ते हैं, पीठ फेरते हैं, तो अल्लाह फिर काफिरों से मोहब्बत नहीं करता। अल्लाह ने तो रसूल की इताअत का हुक्म दिया है। अल्लाह का फैसला आ जाए, अल्लाह के रसूल का फैसला आ जाए, तो फिर मोमिन का अख्तियार नहीं रहता, फिर तो मानना ही लाजिम होता, मानना ही जरूरी होता है। तो कुरान तो अल्लाह के रसूल की इताअत का हुक्म देता है और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी का हुक्म देता है। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कहता है लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाह उसवतुन हसना, तो दीन से दीन के अंदर पैरवी है, इत्तिबा है और इक्तिदा है, और दीन का इल्तिज़ाम और दीन पर दीन से तमस्सुक है। इससे दाएं बाएं भी नहीं होना और इससे आगे भी नहीं निकलना, इससे पीछे भी नहीं रहना, दीन के मुताबिक चलना है। तो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने यह किताब लिखी है और आखिर में किताब तौहीद व रद्द अल जहमिया, अल्लाह अकबर, किताब तौहीद लेके आए हैं। और जामिया, जाम इब्न सफवान कूफे का रहने वाला था, एक फलसफी फलसफा ज़्यादा इंसान था, अकलियत पसंद, अकलियत परस्त, जिसने अपने ख्याल में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तंजीह और तस्बीह का तसव्वुर कायम किया और वो कहने लगा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए मकान नहीं है, वो मकान से मुनज़्ज़ा है, ज़मान से भी मुनज़्ज़ा है, जहत भी नहीं है उसके लिए, उसका नाम भी नहीं रखा जा सकता। तो फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत क्या है? ना तो उसकी जहत है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो पूछा एक लौंडी से, एक बंदे ने कहा कि मैंने लौंडी आज़ाद कर, मैंने एक गर्दन आज़ाद करनी है, मैं इसको आज़ाद कर दूँ? आपने फरमाया अगर मुसलमान है तो इसको आज़ाद कर दो। उससे पूछा ऐन अल्लाह, अल्लाह कहाँ है? उसने ऊपर इशारा किया, अल्लाह ऊपर है। आप कौन हैं? उसने ऊपर इशारा किया, आप अल्लाह के रसूल हैं, आप अल्लाह के रसूल हैं। आपने फरमाया ये मोमिन है, इसको आज़ाद कर दो। तो वो कहता था कि ऊपर भी इशारा करना जायज़ नहीं है कि अल्लाह ऊपर है, और नीचे तो नऊज़ुबिल्लाह हो ही नहीं सकता, ये तो मुस्ताकी है, ये तो मुस्ताकी है, अल्लाह ऊपर है। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बरहक है, अल्लाह के नाम है, अल्लाह की सिफ़तें हैं, अल्लाह ने कुरान मजीद में बयान किए हैं, वल्लाहु अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु आलिमुल गैबी वश्शहादा वर्रहमानुर रहीम, वल्लाहु अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الاسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم। अल्लाह के नाम है, वो कहता है अल्लाह के नाम नहीं है, नाम तो बंदों के होते हैं, मखलूक के होते हैं। तो उसने ऐसा तौहीद का तसव्वुर पेश किया जिसमें नऊज़ुबिल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात की नफ़ी होती थी। तो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने उसका रद्द करने के लिए इस किताब के अंदर किताब तौहीद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तौहीद रुबूबियत भी बयान फरमाई, तौहीद उलूहियत भी बयान फरमाई, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तौहीद अस्मा व सिफ़ात भी बयान फरमाई, तीनों तौहीदें बयान फरमाई। और इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने अहादीस जिक्र की और साथ कुरानी आयात जिक्र करते हैं।
साथ हदीस के कुरान की आयात जिक्र करते हैं ये बताने के लिए कि दोनों वही हैं और दोनों एक दूसरे की तस्दीक और ताईद करती हैं और एक दूसरे की तकमील और तौजीह करती हैं। कुरान से हदीस की तकमील होती है और हदीस से कुरान की तौजीह होती है। कुरान उसूल और मबादी बताता है और हदीस जो है वो तफसीलात और जुज़ियात का इहाता करती है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये दोनों वही के मंबे बनाए हैं और इन दोनों से दीन निकलता है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने आयात भी जिक्र की हैं, अहादीस भी जिक्र की हैं और आखिर में जो बाब लेके आए हैं इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह वो बाब है वज़्न आमाल का। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह बड़े नुक्तावर थे, बड़े नुक्तारस थे यानी नुक्तों तक पहुँचने वाले थे और नुक्ते बयान करने वाले थे। नुक्ता क्या होता है? बारीक लतीफ इल्मी फ़ायदा, जिसे पढ़ता है इंसान तो इंसान झूम उठता है। तो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह का तरीका ये था कि वो अपनी किताब के अंदर बड़ी बड़ी नज़ाकतें और लताफतें मलहूज रखते थे। अल्लाहु अकबर। तो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने इब्तिदा की वही से ये बताने के लिए कि इस किताब की बुनियाद वही है और वही पर ईमान लाना ज़रूरी है, बाद में किताबुल ईमान लेके आए और ईमान लाने के बाद उसका इलम सीखना ज़रूरी है, क्योंकि सहाबा किराम क्या कहते हैं, ताल्लमनल ईमाना सुम्मा ताल्लमनल कुराना, पहले हमने ईमान सीखा फिर हमने इलम कुरान का सीखा, फिर हमने कुरान का इलम सीखा। वही दीन का मंबा बताया वही है और वही पर ईमान लाना ज़रूरी है और फिर वही का इलम हासिल करना ज़रूरी है और फिर सारी इलम की तफसीलात बयान। और इस दीन के इलम और अमल के सारे मराहिल से गुजरने के बाद जो सबसे आखिर में मरहला आने वाला है वो कौन सा है? वज़्न आमाल का। इंसान की ज़िंदगी का जो इंसान की मुकल्लफ होने की हैसियत से ज़िंदगी है, इसका आखिरी मरहला जो है वो वज़्न आमाल है, जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आमाल का वज़न करेंगे और फिर उस वक़्त फ़ैसला होगा। फ़मन सकुलत मवाज़ीनुहु फ़ौलाइका हुमुल मुफ्लिहून, अम्मा सकुलत मवाज़ीनुहु फ़हुवा फ़ी ईशतिर राज़िया व अम्मा मन ख़फ़्फ़त मवाज़ीनुहु फ़उम्मुहु हाविया। जिसकी नेकियों के तराजू भारी हो गए फ़हुवा फ़ी ईशतिर राज़िया, वो खुशगुन ज़िंदगी में होगा, मज़े की ज़िंदगी में होगा, और जिसके नेकियों के तराजू हल्के हो गए, उसके नेकियों के तराजू हल्के हो गए और गुनाहों के तराजू भारी हो गए, फ़हुवा हाविया, उसका ठिकाना जहन्नम है, वो जहन्नम में गिरेगा, जहन्नम में जलेगा। अल्लाह ताला हमें जहन्नम से महफूज रखे और अल्लाह ताला हमें जन्नत का वारिस बनाए और हमारा नेकियों का नामा अमल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें दाएं हाथ में दे और हमारा नेकियों का पलड़ा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त भारी फरमा दे और गुनाहों का पलड़ा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारा हल्का फरमा दे और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारे गुनाह अपनी रहमत से माफ़ फरमा दे। तो ये आखिरी बाब लेके आए। एक तो ये इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह का मकसद है कि तकलीफ़ी ज़िंदगी का, जो इंसान की तकलीफ़ी यानी मुकल्लफ होने की हैसियत से इंसान की ज़िंदगी है, इसका आखिरी मरहला वज़्न आमाल है। तो आखिरी बाब वज़्न आमाल का उन्होंने मुकर्र किया और उसमें जो आयत लेके आए ये कुरान मजीद की सबसे जामे आयत है। वैसे तो वज़्न आमाल की बहुत सारी आयत है कुरान मजीद में, लेकिन ये आयत जो सूरतुल अंबिया की इमाम बुखारी रहमतुल्लाह लेके आए ये सबसे जामे आयत है। एक आदमी रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया, कहने लगा या रसूलल्लाह मेरे नौकर हैं, गुलाम हैं, उस जमाने में गुलाम होते थे, कहने लगा मेरे गुलाम हैं और वो झूठ बोलते हैं, काम चोरी करते हैं, काम ख़राब भी करते हैं और मैं भी इंसान हूँ, गुस्सा आ जाता है, नाराज़ हो जाता हूँ, तो मैं उन्हें सख्त सुस्त भी कह लेता हूँ, मारपीट भी कर लेता हूँ, किसी वक्त गुस्सा चढ़ता है तो गाली भी दे लेता हूँ। तो या रसूलल्लाह मेरा और उनका मामला कैसे होगा क़यामत वाले दिन? तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो उन्होंने काम चोरी की, तेरा काम ख़राब किया, झूठ बोला, तेरी बदखाही की, ये सारा इकट्ठा करके तराजू में रख दिया जाएगा और जो तूने उनको सख्त सुस्त कहा, गाली दी, मारा, इसको भी तराजू में रख दिया जाएगा और फिर इनको तोला जाएगा। उनकी कोताही कितनी थी और तेरी
सरजनश और तेरी तेरी मारपीट और तेरा उनके ऊपर मुआवजा और मुहासबा ये कितना था, इन दोनों को तुला तोला जाएगा। अगर तो उनकी कोताही बढ़ गई तो तू बच जाएगा, और अगर तेरी मारपीट और तेरा सख्त कहना बढ़ गया तो तू पकड़ा जाएगा, छूट जाएगा, वजन होगा अमाल का। कहने लगा इतना बारीक वजन होने वाला है अल्लाह के रसूल, चीखे निकल गई उसकी, रोने लगा। हाफिज इब्ने कसीर रहमतुल्लाह ने यह हदीस इसी आयत की तफसीर में जिक्र की हुई है, उठा के देखते हैं। अल्लाह अकबर, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया भाई मैं तो अपने पास से कह रहा हूं, ये अल्लाह का कुरान है। वनजा उल मवाजीन अल किस्त लियौम अल क़ियामा फला तुज़लमु नफ्सुन शैया, किसी पर ज्यादती भी नहीं होगी और किसी की हक तलफी भी नहीं होगी। जुल्म के दो माने होते हैं, एक जुल्म का माना होता है ज्यादती करना और एक जुल्म का माना होता है किसी का घटा देना। जो बनता है घटा देना, जो जुल्म करता है किसी पर ज्यादती करता है उस पर जुल्म ढाता है, सितम ढाता है, ज्यादती करता है, ये भी जुल्म है। और जिसका जो हक बनता है वो ना दिया जाए ये भी जुल्म है। और अल्लाह के साथ जो लोग जुल्म करते हैं, अल्लाह रब्बुल इज्जत का बिगाड़ तो कुछ नहीं सकते, ना अल्लाह तक किसी की रसाई है, ना अल्लाह रब्बुल इज्जत का कोई नुकसान पहुँचा सकता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत के साथ जुल्म जो है ना वो यही है कि जो अल्लाह का हक बनता है इंसान वो नहीं देता, अल्लाह का हक मार लेता है। अल्लाह का हक है अल्लाह की तौहीद, अल्लाह की तौहीद नहीं मानता, अल्लाह का हक है कि उसे बेमिसाल माना जाए, अल्लाह के साथ अल्लाह के बंदों को उस जैसा बना देता है। और ख़ास तौर पर जो आज का ज़माना है, अल्लाह पर आजकल जगह जगह शिरक के अड्डे हैं, शिरक के मराकज़ हैं और शिरक की तालीम दी जाती है, और मुसलमान कलमा पढ़ने के बावजूद शिरक के अंधेरों के अंदर भटकते फिरते हैं। बड़ी ज़रूरत है तौहीद को उजागर करने की। तो खैर, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह आयत पढ़ी तो वो कहने लगे या रसूल अल्लाह ये तो बड़ा मुश्किल मामला है, मैं आपको गवाह बना के कहता हूँ कि मैंने सारे गुलाम आज़ाद कर दिए, अब मैं अपना थोड़ा बहुत काम खुद ही कर लूँगा, क़यामत का ये सख्त तरीन मुहासबा मैं इसका सामना नहीं कर सकता। ये था इन लोगों का खौफ और तकवा, ये लोग थे जो अल्लाह के सामने खड़े होने से डरते थे। और हम में से भी हर आदमी ने अल्लाह के सामने खड़े होना है, ज़िंदगी का हिसाब देना है, जवानी का हिसाब देना है, इलम पर अमल क्या किया था इसका हिसाब देना है, और माल कमाया कहाँ से था, खर्च किया कहाँ किया था, इसका भी हिसाब देना है। तो इसलिए वज़न अमाल की फिक्र करनी चाहिए और इसके लिए तैयारी करनी चाहिए। तो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने यह आयत जिक्र की और फरमाया व नज़ुल मवाज़ीन अल-क़िस्त लियौमिल क़ियामा आखिर तक आयत। इलाह का मना क्या होता है, इला आखिर आया, पूरी आयत ये आपने मुकम्मल करनी है। इसलिए दरस हदीस के अंदर उस्ताद जो है और शागिर्द फिर आयत पूरी पढ़ देते हैं। वह अन्ना अमाला बनी आदम व कौल मीज़ान, अल्लाह ने कहा कि हम तराजू कायम करेंगे। वनाज़ा मवाज़ीन अल-क़िस्त, अल-मवाज़ीन अल-क़िस्त ये सिफत मौज़ू भी हो सकते हैं, अल-मवाज़ीन अल-क़िस्त। और उलमा ने कहा है अल-मवाज़ीन ज़वात अल-क़िस्त, यानी वो मवाज़ीन जो अदल वाले हैं, अदल करने के लिए हम तराजू रखेंगे। और अगर क़िस्त जो है इसकी सिफ्ती हो, अल-मवाज़ीन अल-क़िस्त, मीज़ान अल-क़िस्त, मीज़ानान अल-क़िस्त और मवाज़ीन अल-क़िस्त, मवाज़ीन अल-क़िस्त। तो क़िस्त चूँकि मसदर है, ये ला युसन्ना वला युजमा, ये मुफ़रद ही रहता है, तो सिफ्त भी बन सकती है। और ज़वात अल-क़िस्त यानी अल-मवाज़ीन, नज़ुल मवाज़ीन व नज़ुल मवाज़ीन ज़वात अल-क़िस्त, अदल वाले तराजू हम कायम करेंगे जिनके अंदर अमाल को तोला जाएगा। और अमाल को तोलना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तोलना है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए अल्लाह के लिए इन अमाल को मुजस्सद करना, मुजस्सम करना कोई मुश्किल नहीं है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन्हें आयान के अंदर तब्दील कर देंगे, इनको जसद मिल जाएगा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इनका वज़न करेंगे, अकवाल का भी वज़न होगा, अमाल का भी वज़न होगा, और जिन सहीफ़ों के अंदर ये अमाल लिखे हुए हैं वो भी तोले जाएंगे, और जो अमल करने वाले हैं आमिल वो भी तोले जाएंगे। ये सब चीज़ें को वज़न होने वाला है। मुख्तलिफ़ अहादीस में ये चीज़ें बयान हुई हैं, इसलिए बस इख्तिसार के साथ मैंने इशारा कर दिया। व अन्ना आमाला बनी आदम व कौल यूज़न व अकवाल तूज़न, दोनों तरह नुस्खे हैं और दोनों सही हैं। वकाला मुजाहिद अल-क़िस्तासु या अल-क़ुस्तासु, दोनों तरह किरात है, उस्तास भी किरात है। शुएब अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कहा था औफुल कैल वला तकूनु मिनल मुख्सिरीन वज़िनु बिल-क़िस्तासिल मुस्तक़ीम, वज़िनु बिल-क़िस्तासिल मुस्तक़ीम। तो ये सूरह शुरा में भी है और भी दूसरे मकाम पर किस्तास का लफ्ज़ मौजूद है। किस्तास कहते हैं मीज़ान को, मीज़ान को कहते हैं।
वज़ीनू बिलकिस्तास मुस्तकीम, यानी सीधे तराजू के साथ, सीधे तराजू के साथ तोला करो, यानी पूरा तोल तोला करो। बल्कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया झुकता हुआ तोला करो, यानी जिसको दे रहे हो उसको थोड़ा झुकता हुआ ज़्यादा दिया करो। और लोगों ने क्या किया हुआ है, लोगों ने ये किया हुआ है कि तराजुओं का निज़ाम ख़राब किया हुआ है। पेट्रोल ले तो वो भी पूरा नहीं मिलता, कपड़ा ले तो उसका माप पूरा नहीं होता, पैमाइश पूरी नहीं होती, और चीज़ तोल के ली जाए तो वो भी सौदा तिन सौ शेर का तिनपा पल्ले पावन हजे भी बड़े बड़ी फयाजी है। वो बाबे इब्राहिम रहमतुल्लाह अलैह ने कहा था ना, सौ शेर का तिनपा पल्ले पावन हजे भी बड़ी फयाजी है। तीन पाव देते हैं, एक सौ के कीमत रह रही और तीन पाव पल्ले डाला और अभी भी बड़ी फयाजी है कि चलो कितना दे दिया। अगर ना इनकी तो कोशिश ये है कि पैसे ले लें और खाली वापस भेज, खाली वापस भेज। ये हाल है मुसलमानों का। वज़ीनु बिलक़िस्तासि मुस्तक़ीम, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये माप तोल के अंदर कमी और ज़्यादती को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बहुत ज़्यादा, यानी लेने में ज़्यादा लेना और देने में थोड़ा देना, देते वक्त थोड़ा देना, लेते वक्त ज़्यादा लेना, कमी ज़्यादती का ये माना है। वैसे जिसको आप दे रहे हैं उसको ज़्यादा देने ये नेकी है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ज़िद व अर्जा, तोलो और झुकता हुआ तोलो, उसको ज़्यादा दे दो। हाँ, जब आप लेते हैं जैसे सूरतुल मुतफ़िफ़ीन में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया वैलुल मुतफ़िफ़ीन अल्लज़ीन इज़्ज़तालू अलन्नास यस्तौफ़ून, जब लेते हैं तो पूरा लेते हैं बल्कि बढ़ा के लेते हैं, उसमें काट लगा देते हैं, बढ़ता हुआ लेते हैं। वैदा कालू वज़नू, और जब माप के देते हैं और तोल के देते हैं तो युक्सरून थपड़ा देते हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद में हुक्म दिया है वज़ीनु बिलक़िस्तासि मुस्तक़ीम, सीधे तराजू के साथ तोल के दिया करो, पूरा पूरा माप रखा करो, मेयार को भी क्वालिटी को भी पूरा रखा करो। तो इमाम मुजाहिद रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अल-क़िस्तासु अल-अदलु बिर-रुमिया, ये रूमी ज़ुबान में अदल के माना में इस्तेमाल होता है, क़स्तस क़िस्तास। और रूमी ज़ुबान जो है ये असल में लैटिन ज़ुबान है, लातिनी, और ये सारी यूरोपी ज़ुबानों की माँ ज़ुबान है। जैसे बर्रे सगीर की ज़ुबानों की माँ कौन सी ज़ुबान है, संस्कृत। वो ये सिंधी, ये गुजराती, ये तमिल, और ये पंजाबी, ये गुजराती और ये पंजाबी, ये हिंदको, ये पश्तो, इन ज़ुबानों की माँ जो है ये संस्कृत है। शायद पश्तो तो इधर जो है ना ये तुर्कस्तान से आई है, इसका ज़्यादा ताल्लुक जो है ना फारसी और तुर्की के साथ है पश्तो का। तो ये जो हिंदुस्तान की ज़ुबानें हैं ना, ये इनकी माँ संस्कृत है, उससे सारी ज़ुबानें निकली हैं। तो लातिनी जो है ये यूरोप की ज़ुबानों की माँ है। उन्होंने कहा कि लातिनी ज़ुबान में उस वक़्त रूम जो है इस पूरे इलाके को, यूनान, इटली, स्पेन और यूरोप, ये सारा रूम कहलाता था, सारा रूम कहलाता था। बल्कि तुर्की भी इसमें शामिल था, तुर्की ये रूम का, रूमी एम्पायर का ये मरकज़ था, कुस्तुनतुनिया यहाँ उनका मरकज़ था। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सुल्तान मोहम्मद अल-फ़ातह के हाथों इसको फतह करवाया और उन्होंने यहाँ इस्लाम का और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशीन गोई, जो आपने फरमाया था कि मैं देख रहा हूँ इस कुस्तुन दुनिया को फतह करने के लिए मेरी उम्मत के दस्ते जा रहे हैं, और जिस लश्कर को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फतह देगा उसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो पहला हमला करने वाला है वो बख्शे हुए हैं, और जो लोग इसको फतह करेंगे उनके लिए भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बशारत दी कि उनकी भी अल्लाह ताला मग़फ़िरत फरमा देगा। सुल्तान मोहम्मद अल-फ़ातह ये जो उस्मानी खुलफा थे, इनके बड़े थे जिन्होंने इसको फतह किया था, इसको भी रूम कहते थे। तो रूमी ज़ुबान के अंदर उस्तस का लफ्ज़ जो है ये अदल के माना में इस्तेमाल होता है, और अंग्रेज़ी की, अंग्रेज़ी पढ़े हुए लोग भी यहाँ बैठे हुए हैं माशाल्लाह। जस्टस, जस्टस जो लफ्ज़ है ये कस्तस और जस्टस, जीम और काफ दोनों एक दूसरे की जगह पर आते हैं। हमारी ज़ुबान में काफ और गाफ दो अल्फाज हैं, और गाफ की जगह पर और काफ की जगह पर ये जीम का आ जाना और काफ का आ जाना ये अरबी ज़ुबान में है। तो जस्टस उस ज़ुबान में मौजूद है लफ्ज़, और अरबी में कस्तस का लफ्ज़ है काफ के साथ, जीम की जगह पर जीम गाफ बन जाती है और गाफ का काफ बन जाता है, गाफ का काफ बन जाता है। तो कस्तस जस्टस के माना में है, अदल का माना। तो दीन जो है ये अदल का पैगाम लेके आया है, और दुनिया में अदल जो है वो सिर्फ दीन के साथ ही कायम हो सकता है। दीन ने अदल कायम किया है,
और जहाँ दीनी निज़ाम था वहाँ अदल था। हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में और आपके बाद खुलफ़ाए राशिदीन की ज़िंदगी में और उसके बाद मुसलमान खुलफा की ज़िंदगियों में दुनिया ने अदल के नमूने देखे, लेकिन उसके बाद जितने भी निज़ाम हैं ये सारे ज़ालिमाना निज़ाम हैं। अपने लिए कुछ और, दूसरों के लिए कुछ और, अपने शहरियों के लिए और पैमाने, दूसरे लोगों के लिए और पैमाने, और इसी तरह अल्लाहु अकबर जो हुकूमत के लोग हैं उनके लिए और कानून और जो अवाम है उनके लिए और कानून। ये सारे कवानीन का जो तजाद है ये जुल्मों का जौर, ये जुल्मों जौर अदियान का और निज़ामों का ये ख़त्म नहीं हो सकता जब तक मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लाया हुआ निज़ाम जो है उसको नाफ़िज़ ना किया जाए। وقال مجاهد القسطاس والعدل بالروميه ويقال القسط مصدر المقسم। قران مجید میں قسط کا لفظ بھی آیا ہے کونوا قوامین بالقسط کونوا قوامین لله شهداء بالقسط تو قسط کا لفظ بھی آیا ہے شهد الله انه لا اله الا هو والملائکه واولو العلم قائما بالقسط تو قسط کا معنی کیا ہوتا ہے العدل القسط ويقال القسط مصدر المقسط مقسط ان الله يحب المقسطين और अक्सितु अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अदल का हुक्म दिया है, अल्लाह अदल करने वालों को पसंद करता है। किस्त और अदल ये अल्फाज जो हैं इसका माना होता है जिसका जो हक बनता है उसको वो दिया जाए। हम इसका माना इंसाफ करते हैं, इंसाफ का माना होता है आधा आधा करना, लेकिन आधा आधा करना अदल नहीं होता। कई दफ़ा आधा आधा करना अदल होता है, लेकिन कई दफ़ा जिसका चौथा हिस्सा बनता है उसको चौथा दो, जिसका तीसरा बनता है उसको तीसरा दो, जिसका आठवां बनता है उसको आठवां दो। अदल ये है कि जिसका जो बनता है उसको दिया जाए, तो किस्त का माना अदल है। बहु अलकस्त मजदर मुकसित बहु अल आदिल और मुकसित आदिल को कहते हैं। युकाल अलकस्त मजदर मुकसित बहु अल आदिल आदिल मुकसित आदिल है। वक्सित इनल्लाह युहिब्बुल मुकसितीन व अम्मल कासित और कुरान मजीद में मुकसित भी आया है, किस्त भी आया है और कासित भी आया है। तो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने ये नुक्ता बयान किया कि कासित का माना जायर है, मुकसित का माना आदिल है और किस्त का माना अदल होता है। और कस्त जो है काफ के फतह के साथ और सीन के सुकून के साथ उसका माना जौर जुल्म होता है, उसी से निकला है अलकासित अम्बल कासित होना फकाम ने जहन्नम हतबा, जुल्म करने वाले जहन्नम का ईंधन बनेंगे। तो बाज़ उलमा ने यहाँ एतराज़ किया है, वो कहते हैं कि मुकसित जो है ये तो बाब इफ़ाल का इसमें फ़ाइल है, तो इसका मसदर तो एक साथ बनता है। ये इमाम बुखारी ने जो कह दिया कि वयुकाल अलकस्त मसदर मुकसित, ये तो इल्मी तौर पर कमज़ोर बात है, इसलिए कि मुकसित का मसदर तो क्या है, एक साथ है, बाब इफ़ाल है, उसमें से निकला है मुकसित। तो असल बात यह है कि इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने जो इकसात की असल, उसका असल मादा है, जो मसदरुल मसदर है सुलासी, उसका जिक्र करके ये बताया कि मुकसित जो है ये असल किस्त से निकला है अदल के माने में। लफ्जी मसदर तो उसका इकसात ही है, लेकिन जो उसका असली मसदर है जिससे वो बिना बना है वो क्या है, अलकिस्त। तो ये कमज़ोर बात नहीं है, ये बड़ी गहरी और बरहक बात है, दुरुस्त बात है, वजनी बात है। वह अमल कासित वल जाहिर, और फिर उसके बाद इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह अपनी इसनाद बयान करते हैं। और मेरी इसनाद जो है, मैंने अल्लाह अकबर हदीस पढ़ी है सही बुखारी हाफिज़ुल्लाह बुद्दी मालवी रहमतुल्लाह अलैह से। यहाँ शेखुल हदीस रहे हैं हाफिज़ अहमदुल्लाह साहब बुद्दी मालवी, हाफिज़ुल्लाह साहब मेरा ख्याल यहाँ नहीं रहे कि यहाँ रहे, यहाँ भी रहे, दारुल हदीस उकाड़ा में भी रहे हैं और जामे मोहम्मदिया उकाड़ा में भी रहे हैं, जामे सल्फिया में भी रहे हैं और जब मामू कानिल में भी रहे हैं, ओडा वाला में भी रहे हैं। मेरे भी वो उस्ताद हैं, मेरे वाले साहब के भी उस्ताद थे, मैंने उनसे सही बुखारी पढ़ी है और उन्होंने अहमद गोंदवी रहमतुल्लाह अलैह से पढ़ी है और अहमद गोंदवी रहमतुल्लाह अलैह ने अब्दुल्मन्नान वज़ीराबादी रहमतुल्लाह अलैह से पढ़ी है और इमाम हाफिज़ अब्दुल्मन्नान रहमतुल्लाह अलैह ने इमाम सैयद नज़ीर हुसैन देहलवी से पढ़ी है। और हाफिज़ अब्दुल्मन्नान साहब रहमतुल्लाह अलैह को एक और सनद भी उनको हासिल थी और वो थी मौलाना अब्दुल हक बनारसी रहमतुल्लाह अलैह की। उन्होंने मीना का हज का सफ़र किया, मीना के मैदान में इमाम अब्दुल हक बनारसी रहमतुल्लाह अलैह से उन्होंने हदीस की सनद ली, मीना में उनसे इजाज़त ली उन्होंने। और अब्दुल हक बनारसी रहमतुल्लाह अलैह जो थे वो शागिर्द थे इमाम शौकानी रहमतुल्लाह अलैह, वो इमाम शौकानी के शागिर्द थे। और सैयद नज़ीर हुसैन रहमतुल्लाह अलैह वो
शाह इसहाक देलवी रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्द थे और वो शाह अब्दुल अजीज के शागिर्द थे और वो शाह वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्द थे और वो मोहम्मद इब्न इब्राहिम के शागिर्द थे और वो इब्राहिम इब्न हसन के शागिर्द थे। और एक सनद से मेरा इमाम बुखारी तक जो सिलसिला इसनाद है वो 25 वास्तों पर मुश्तमिल है और एक में 26 वास्तों के ऊपर मुश्तमिल है। और भी मेरे पास इजाज़ा है, मौलाना सनाउल्लाह होशियारपुरी ये भी हाफिज़ मोहम्मद साहब गोदवी के शागिर्द थे। और एक और मेरे पास इजाज़ा है और वो है मौलाना अब्दुल गफ्फार हसन रहमानी रहमतुल्लाह अलैह जो हाफिज़ अहमदुल्लाह साहब देलवी रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्द थे, जामे रहमानिया में उन्होंने पढ़ा था। मौलाना यूसुफ़ ज़ुबैदी रहमतुल्लाह अलैह ये सिंधी थे और उन्होंने जामिया ज़ुबैदिया में दिल्ली में हाफिज़ अहमदुल्लाह साहब से पढ़ा था और हाफिज़ अहमदुल्लाह साहब भी मियाँ साहब के शागिर्द थे। तो वहाँ मैं एक वास्ते से हाफिज़ अहमदुल्लाह साहब तक पहुँच जाता हूँ और यहाँ मेरे मियाँ नज़ीर हुसैन साहब तक तीन वास्ते हैं, हाफिज़ अब्दुल मन्नान साहब, उनके शागिर्द हाफिज़ गोंदलवी और उनके शागिर्द हाफिज़ गुलाबुडी मालवी और इसी तरह मौलाना सराउल्लाह होशियारपुरी रहमतुल्लाह अलैह। मेरे और मियाँ साहब के दरमियान तीन उस्ताद हैं, हाफिज़ अब्दुल्ला साहब, हाफिज़ मोहम्मद साहब और हाफिज़ अब्दुल मन्नान साहब। और वो जो सनद है उसमें मियाँ साहब तक मेरे दरमियान दो वास्ते हैं, मेरे उस्ताद और उनके उस्ताद, और तीसरा दर्जा जो है मियाँ साहब रहमतुल्लाह अलैह तक पहुँच जाता है और इमाम शौकानी रहमतुल्लाह अलैह तक भी उनका सिलसिला पहुँचता है। ये जो सनद है अब्दुल मन्नान साहब वाली, इसमें उनको इमाम शौकानी रहमतुल्लाह अलैह से सनद हासिल है और दूसरी सनद जो है वो मेरे पास हाफिज़ अहमदुल्लाह साहब के वास्ते से है। हाफिज़ अहमदुल्लाह साहब रहमतुल्लाह अलैह इमाम हुसैन इब्ने मोहसिन अंसारी रहमतुल्लाह अलैह के शागिर्द थे और हुसैन इब्ने मोहसिन अंसारी यमानी वो अहमद इब्ने मोहम्मद इब्ने अली शौकानी के शागिर्द थे और अहमद जो थे वो अपने बाप मोहम्मद इब्ने अली शौकानी के शागिर्द थे। तो इमाम शौकानी तक हाफिज़ अहमदुल्लाह के वास्ते से हुसैन इब्ने मोहम्मद, हुसैन इब्ने मोहसिन अंसारी और वो अहमद से और वो मोहम्मद से। और यहाँ हाफिज़ अब्दुल मन्नान साहब तक तो तीन वास्तों से, दो वास्तों से पहुँचता हूँ मैं और वो मेरा तीसरा वास्ता है और वो पहुँचते हैं इमाम शौकानी तक एक वास्ते से, सनद ऊँची हो जाती है। तो इस तरह अल्हम्दुलिल्लाह हमारी सनद जो है इमाम बुखारी तक पहुँचती है और इमाम बुखारी की वसादत से मोहम्मद रसूलुल्लाह तक पहुँचती है और मोहम्मद रसूलुल्लाह से वास्ते से जिब्रील अमीन से होती हुई अल्लाह रब्बुल इज्जत तक पहुँचती है। अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारा सिलसिला सनद है और ये हमारी निस्बत है और ये हमारा इर्तिबात और ताल्लुक है और ये हमारा इत्तिसाल है और इसकी हम हिफाजत करते हैं और इसको हमने कायम रखा हुआ है और इसकी हिफाजत करनी चाहिए और इसको कायम रखना चाहिए। और सनद के बगैर दीन के अंदर कोई चीज़ हुज्जत नहीं है, उसकी सनद होनी चाहिए, उसका हवाला होना चाहिए, उसके अंदर इल्म होना चाहिए कि किसने कहा, किस बुनियाद पर कहा, इसकी दलील क्या है। तो फिर इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह अपनी सनद के साथ इस हदीस को बयान करते हैं, हदसना अहमद बिन इशकाब قال حدثنا محمد بن فزيل عن عمارة بن القعقاع, दूसरी रिवायत में इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने عمارة بن القعقاع से मोहम्मद बिन फुज़ैल ने गज़वान का हदसना के साथ तहदीस भी बयान की है। हदसना मोहम्मद बिन फुज़ैल, हदसना عمارة بن القعقاع, عمارة بن القعقاع तहदीस के साथ मोहम्मद बिन फुज़ैल ने गज़वान को बयान करते हैं। عمارة بن القعقاع अन अबी ज़ुरआता, अबू ज़ुरआ जो थे ये अपनी कुनियत के साथ मशहूर थे, इनका नाम हरम भी है, जरीर भी है और अमर भी है, अब्दुल्ला और अब्दुलरहमान भी उलमा ने जिक्र किया है, लेकिन जिस तरह हज़रत अबू हुरैरा अपनी कुनियत के साथ मशहूर थे ये भी अपनी कुनियत के साथ मशहूर थे। अन अबी ज़ुरआता अन अबी हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, अबू हुरैरा तो मदीने में रहे, ये मदीने से बाहर नहीं गए, गए जंग जिहाद में दूसरे शहरों में, लेकिन मदीने में रहे और मदीने में ही वफात पाई। लेकिन ये उनके शागिर्द हैं, ये सारा सिलसिला सनद जो है कूफी है। मोहम्मद इब्न इशकाब ये भी कूफी थे और मोहम्मद इब्न फुज़ैल इब्न गज़वान अल-ज़ब्बी अल-कूफी ये भी कूफी थे, मारत इब्न अल-काका ये भी कूफी थे और अबू ज़ुरआ भी कूफे में रहे, ये सारी कूफी सनद है। अहमद इब्न इशकाब और उनके उस्ताद मोहम्मद इब्न फुज़ैल, उनके उस्ताद मारत इब्न अल-काका, उनके उस्ताद अबू ज़ुरआ और उनके उस्ताद अबू हुरैरा। तो ये इमाम बुखारी की खुमासी सनद है, वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पांच वास्तों से पहुँचते हैं और इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की बहुत सारी सनदें ऐसी हैं जो रुबाई हैं, चार वास्तों से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुँचती हैं और कुछ सनदें ऐसी हैं जो सुलासी हैं, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान और इमाम बुखारी के दरमियान सिर्फ तीन वास्ते हैं, सहाबी, ताबी और तबा ताबी। ये इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की सबसे आधी सनद है। इमाम अहमद इब्न हंबल रहमतुल्लाह अलैह की भी ऐसी सनद है
और कई ऐसे उलमा और मुहद्दिसीन हैं जो ताबईन में से हैं, उनके दरमियान और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान सिर्फ एक वास्ता है, और ये सहाबा की जमात है जो बराए रास्त रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नकल करते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये इस्नाद का सिलसिला अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस उम्मत की खसूसियत बनाई है, इसको कायम रखना चाहिए। आपको भी अपने असातिज़ा से इस्नाद लेनी चाहिए और अपने शागिर्दों को देनी चाहिए, और इस्नाद के रिजाल की पहचान और इनके हालात से आगाही, तकरीबुत तहज़ीब, अलखुलासा और इसी तरह तहज़ीबुत तहज़ीब, इन किताबों का मुताला करते रहना चाहिए, और इसके बगैर सही हदीस पढ़ने का मज़ा नहीं आता। हमारे दोस्त थे और अपने दौर के बहुत बड़े मुहद्दिस थे, शेख मुकबिल इब्ने हादी अलवादी अलयमानी, हमने एक साथ इम्तहान दिया कुलियतुश शरिया के अंदर, वो हमारे साथ ही थे, यानी इम्तहान में हम एक साथ शरीक थे, और वो अपने वक्त के मुहद्दिस थे, और वो कहा करते थे कि जब हदीस को पढ़ते हैं तो बासनद पढ़ते हैं, जैसे ये हदीस है, قال البخاري حدثنا احمد بن اشكاب قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن الكعكاء عن ابي زرعة عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان الى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله الذي یہ سند کے ساتھ حدیث پڑھنے کا اپنا مزہ ہے۔ بخاری کو اسی طرح پڑھنا چاہیے، और अब तो माशाल्लाह ये हदीस की किताबों के लिए हवाशी है, साथ साथ रिजाल का तारुफ होता है और निशानदेही हो जाती है, लेकिन इनको जहन में बिठाना चाहिए कि ये फ़लाँ रावी है और इसकी कुलियत ये है, इसका लकब ये है और इसका साले विलादत ये है, साले वफात ये है। ये इलम जो है हदीस को ज़िंदा करने की ज़रूरत है, इतनी हदीस को, तो हदीस जो है आखिर में इमाम बुखारी रहमतुल्लाह लेके आए हैं, ये सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही के कलमे पर मुश्तमिल हदीस है, और इमाम बुखारी ने इस हदीस से सही बुखारी का इख्तिताम किया है, और किस पर अमल किया है, उस हदीस पर जो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनकूल है कि जो आदमी अपनी मजलिस का इख्तिताम इन कलिमात पर करता है, सुभानकल्लाह व बिहम्दी, सुभानकल्लाह व बिहम्दी का अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैका, सुभानकल्लाह सुभानल्लाह व बिहम्दी, सुभानकल्लाह व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैका, यानी अल्लाह की तस्बीह व हमद के साथ इस्तिगफार के ऊपर जो मजलिस का इख्तिताम करता है, अगर तो वो खैर की, नेकी की, भलाई की मजलिस थी, तो ये कलिमात जो हैं उसके ऊपर मोहर बन जाते हैं, वो नेकी महफूज हो जाती है, वो सारी ज़िंदगी महफूज रहती है, ज़ाया नहीं होती, तराजू के नेकियों में तराजू में रखी जाएगी, और इंशाल्लाह आपका नेकियों वाला पलड़ा भारी हो जाएगा। और अगर वो मजलिस ऐसी थी जिसमें कोताही हो गई, जिसमें कोई तकसीर हो गई, जिसमें कोई कमी रह गई, जिसमें कोई गलती हो गई इंसान से, तो अल्लाह ताला इन अल्फाज को कफारा बना देते। तो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह इस हदीस के ऊपर इसका इख्तिताम फरमा रहे हैं, और हदीस का मफहूम बस इख्तिसार के साथ मैं आपके सामने जिक्र करता हूँ कि इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने फरमाया काला, अबू हुरैरा कहते हैं काला काला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कलिमतानी, दो बोल है, कलिमा यहाँ कलाम के माना में, जैसे कलिमा तय्यबा और कलिमतु तशहुद और अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका ला व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, कलमा शहादत, ये कलमा यहाँ कलाम के माना में, व कलिमतुम बिहा कलामुन कद युअम, इमाम इब्न मालिक रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया व कलिमतुम बिहा कलामुन कद युअम, कभी कलमा बोलकर कलाम मुराद ली जाती है। अल्लाह अकबर। तो कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दो बोल हैं, दो कलमे हैं, ये कौन से दो कलमे हैं, यहाँ तो ये दो कलमे हैं, एक सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही और दूसरा सुबहान अल्लाह इलाबी, ये दो कलमे हैं, और वैसे हकीकतन दो कलमे हैं, एक अल्लाह की तस्बीह का कलमा और एक अल्लाह रब्बुल इज्जत की हमद का कलमा, एक अल्लाह की हमद का कलमा, अल्लाह की तस्बीह का कलमा सुबहान अल्लाह और अल्लाह की हमद का कलमा व बिहम्दिही अल्हम्दुलिल्लाह, ये अल्लाह की तस्बीह का कलमा और अल्लाह रब्बुल इज्जत की हमद का कलमा, ये दो कलमे एक साथ हैं सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही के अंदर, और फिर सुबहान अल्लाह की तकरार है और फिर दोहराया है सुबहान अल्लाह को, अल्लाह की तस्बीह को, पहले भी तंजीह और फिर भी तंजीह
और उसके साथ अलावीन अल्लाह की अजमत का बयान, अल्लाह के जलाल का बयान कि जितनी भी उसकी तस्बीह की जाए वो उससे बढ़कर। अलामा कस्तलानी रहमतुल्लाह अलैह ने जिक्र किया अपनी शरह इरशादुस सारी के अंदर, वो फरमाते हैं कि सुबहान जो है ये तस्बीह के लिए अलम भी हो सकता है, और ये सबह मुजर्रद से सुबहान फोलान के वजन पर मसदर भी हो सकता है, उस पर मसदर भी हो सकता है। और लुगत में ये सुबहान इस तरह मुजर्रद इस्तेमाल भी हुआ है सबहा के साथ, सबहा के साथ सुबहान इस्तेमाल हुआ है, और उन्होंने एक शेर भी जिक्र किया है इसकी तारीफ के अंदर। खैर लंबी बात है, आप अस्तलानी में देख सकते हैं, उसका मुताला कर लें इंशाल्लाह अज़ीज़, आपकी आंखें रोशन हो जाएंगी इंशाल्लाह। और मुताला करना चाहिए इंसान को, इलम मुताले के साथ आता है, और बार बार पढ़ने से इंसान का इलम जो है वो मुंज़बित होता है और इंसान की जहन में रासिक होता है। तो इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने सुबहान अल्लाह ये कलमा एक जिक्र किया, अल्लाह की तस्बीह का कलमा। तस्बीह का माना क्या होता है? तस्बीह का माना होता है तंजीह और तबरिया, यानी नकायस उयूब और कमी और कोताही वाली चीज़ें ये सब दूर हैं, अल्लाह इनसे पाक और ऊंचा है, अल्लाह इनसे पाक और ऊंचा है, अल्लाह रब्बुल इज्जत इनसे बरी है, अल्लाह इनसे बरतर है, अल्लाह इनसे बाला है, अल्लाह इनसे आला है। तस्बीह का माना होता है दूर करना, अल्लाह को पाक बताना, मानना और जानना और उसकी पाकी और उसकी पाकी का और उसकी पाकीज़गी का इजहार करना कि अल्लाह पाक है हर नक़्स से, हर ऐब से, हर शरीक से, हर मुमासिल और मसील से, हर नज़ीर से, हर ज़िद और निद से, हर मद्दे मुकाबल से, हर हमसर से, और इससे कि कोई उसके मुकाबल में आके खड़ा होने वाला हो, अल्लाह ताला इन सारी चीज़ों से पाक है। इसको कहते हैं तख्लिया, इसको कहते हैं तख्लिया, यानी पहले अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को ये बताना कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त नकायस से पाक है, और फिर है वबिहम्दिही, वाव हालिया भी हो सकती है, और मुतलब्बिसन बिहम्दिही या मुल्तबिसन बिहम्दिही, मैंने उसकी हमद को अपना लिबास बना लिया, अपना ओढ़ना बिछौना बना लिया, या तलब्बसा, मैंने उसको अपने ऊपर अपने लिबास के तौर पर ओढ़ लिया अल्लाह की हमद को, यानी मेरा अंग अंग और रुआ रुआ अल्लाह की हमद के अंदर रतबुल लिसा है, अल्लाह अकबर, लूँ लूँ थी मैं हमद पुकारा, उस पाक मुनज़्ज़ा दाई ते जर्रों जर्रों शुक्र गुजारा, ओढ़क नेमत नाई, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त लूँ लूँ से मैं उसकी हमद पुकारूँ और जर्रे जर्रे के जिस्म के जर्रे जर्रे से उसका शुक्र गुजारूँ, फिर भी उसकी नेमतें बहुत ज़्यादा हैं, ना उसका शुक्र अदा हो सकता है ना उसकी हमद का हक अदा हो सकता है, अल्लाह अकबर। तो सुबहान अल्लाह ये अल्लाह की तस्बीह है, और हमद जो है ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तारीफ है उसकी सिफात जमाल के साथ, उसकी सिफात कमाल के साथ। अल्लामा किरमानी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि ये जो तस्बीह होती है ये सिफातुल इकराम है, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की करीमी का इजहार है कि वो हर नक्स से पाक और मुनज़्ज़ा है, उसकी ज़ात की तरफ किसी कमज़ोरी और किसी नक्स और किसी ऐब की निस्बत नहीं की जा सकती, वो इससे पाक और मुनज़्ज़ा है, ये सिफते इकरामी है, और हर खूबी और कमाल से मुत्तसिफ़ है, हर हुस्न और जमाल से आरास्ता है, और हर कमाल उसकी ज़ात के अंदर मौजूद है और हर खूबी के साथ वो मुत्तसिफ़ है, ये उसका जमाल है और ये उसका कमाल है और ये उसका जलाल है, ये उसका जलाल है, अल्लाह अकबर, ये सिफातुल जलाल है, उसकी अजमत ज़ाहिर करने वाली, उसकी बड़ाई ज़ाहिर करने वाली। और बाज़ उलमा ने तो ये कहा है व अतलब्बसु बिहम्दिही या मुतलब्बिसन बिहम्दिही, और बाज़ ने कहा कि उसनी अलैहि बिहम्दिही, उसनी भी उसनी अलैहि बिहम्दिही, ये मुकद्दर है, बिहम्दिही इसके मुतल्लिक हो रहा है कि मैं अल्लाह की हमद के साथ उसकी सना करता हूँ, और सना क्या होता है, अस्नाउ बिल जमील, उसकी आला और पाकीज़ा और उम्दा सिफात का जिक्र करके उसकी शान और उसकी अजमत और उसकी बड़ाई का इजहार करना। और बबी हमदे ही जो हमद की इजाफत है, बबी हमदे ही अल्लाह की तारीफ के साथ, इसलिए कि उसकी तारीफ और उसकी तारीफ इस बात पर है कि उसने अपनी तस्बीह की मुझे तौफीक अता फरमाई, मैं उसकी तौफीक से ही उसकी तस्बीह कर रहा हूँ, ज़ुबान भी दी, शऊर भी दिया, ईमान भी दिया, और अपनी ज़ात पे यकीन भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुझे दिया कि मैं उसकी तस्बीह कर रहा हूँ। और ये सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही के अंदर
अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तस्बीह का कलमा भी है और अल्लाह की हमद का कलमा भी है, और ये दोनों कलमे सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्हम्दुलिल्लाह तमलाउल मीज़ान, अल्हम्दुलिल्लाह व बिहम्दिही अल्हम्दुलिल्लाह का जो अल्हम्दुलिल्लाह का सीगा है ये व बिहम्दिही के अंदर मुख्तसर हो गया है। व बिहम्दिही अपनी हमद के साथ, जैसे खुद उसने की, जैसे उसकी मखलूक उसकी करती है या जैसी उसकी होनी चाहिए, सारे मफहूम इस व बिहम्दिही के अंदर आ जाते हैं। ये जो इजाफत है ये फ़ाइल की तरफ भी है, ये इजाफत मफूल की तरफ भी हो सकती है, और ये इजाफत लफूल जलाला की तरफ जो ज़मीर राजे है सुभान अल्लाह व बिहम्दिही, जो लफ्ज़ जलाला की तरफ ज़मीर राजे है गायब की, ये उसकी तरफ मुजाफ है, तो ये इख्तिसास का माना देती है। ये तीनों तरह की हमद जो अल्लाह ने खुद फरमाई, जो अल्लाह की मखलूक ने उसकी हमद की, और जो अल्लाह की हकीकत में तारीफ बनती है, ये सब तारीफ़ों के साथ वो हमीद है महमूद है, और मैं उसकी हमद कर रहा हूँ और उसकी उस हमद को मैं अपना ओढ़ना और बिछौना बनाता हूँ। ये अल्लाह की हमद है, और ये अल्हम्दुलिल्लाह ये नेकियों के तराजू को भर देता है, और इसके साथ सुभान अल्लाह मिल जाए, सुभान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह तमलाअनी मा बैन समाई वल अर्द, ये आसमान और ज़मीन की सारी फिजा को भर देते हैं अजर व सवाब के साथ। तो इस कलमे को अपना वर्द ज़ुबान बना लें, और इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने ये बाब आखिर में जिक्र करके दो चीज़ों की तरफ इशारा किया है। एक तो ये आखरत की फ़िक्र करनी चाहिए, आखरत की फ़िक्र करनी चाहिए। वज़न अमाल का मरहला हम सबको दरपेश है, और उस दिन पता चलेगा अल्लाह अकबर, फिर पता चलेगा कि खरा कौन है और खोटा कौन है, क्या कमा के आए हो और क्या खो के आए हो, क्या ले के आए हो क्या गंवा के आए हो, उस दिन पता चलेगा। तो आखरत की फ़िक्र करनी चाहिए, और दूसरी बात यह है कि आपने माशाल्लाह इलम पढ़ लिया, अब इस इलम को महफूज रखने के लिए इस इलम से जुड़े रहें, अल्लाह से दुआ भी करते रहें रब्बी ज़िदनी इल्मा, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ के साथ साथ अपने इलम को बढ़ाते भी रहें, पढ़ाते भी रहें, मुताला भी करते रहें, और इस इलम में इजाफे की कोशिश करते रहें। अगर तवक्कुफ हो गया फिर भी जवाल आना शुरू हो जाएगा, और अगर छोड़ दिया तो फिर तो सारा कुछ ही भूल जाएगा, इंसान का सारा इलम जेन स्पाट हो जाता है, कुछ भी याद नहीं रहता इंसान को, इसलिए पढ़ते रहना है। और दूसरी बात यह है कि इस इलम की जिम्मेदारियां पूरी करने के लिए जो सबसे ज़्यादा मुआवन और मददगार चीज़ है वो अल्लाह का जिक्र है, अल्लाह का जिक्र है। अल्लाह ताला ने अपने पैगम्बर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को जब नबूवत से सरफराज फरमाया उन्हें क्या कहा था, अकीम सलात लिज़िक्री, मेरे जिक्र के लिए नमाज कायम करना। और जब उन्होंने कहा कि मेरे भाई को भी मेरा वज़ीर बना दे, मेरा हम सफ़र बना दे, मेरा मुआवन और मददगार बना दे, अल्लाह ने फरमाया अब दोनों को हमने नबूवत से सरफराज कर दिया, अब दोनों जाओ फिरौन की तरफ। इज़हबा इला फिरौना फ़क़ूला लहू क़ौलन लय्यिनन लअल्लहू यतज़क्करु यख़्शा, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया इज़हब अंत व अख़ूका बि आयाती, मेरी निशानियाँ दी हुई लेकर तू और तेरा भाई जाओ, इज़हब अंत व अख़ूका बि आयाती वला तानिया फ़ी ज़िक्री, मेरे ज़िक्र में सुस्ती ना करना, मेरे ज़िक्र में कोताही ना करना। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जहाँ नबूवत की ज़िम्मेदारियाँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सौंपी हैं तो क्या कहा, वसब्बिह बिहम्दि रब्बिका क़ब्ला तुलूई शम्स, वसब्बिह बिहम्दि रब्बिका क़ब्ला तुलूई शम्स व क़ब्ला अल-ग़ुरूब व मिन अल-लैल फसब्बिहु व अदबार अस-सुजूद, अल्लाह की तस्बीह करते रहो। ये जो नबूवत का काम है, दावत का काम, तालीम का काम, ताल्लुम का काम, इसके अंदर जिक्र जो है ये ऐसी ज़बरदस्त आपके लिए ये मुआवन और मददगार चीज़ है जिससे काम आसान हो जाता है। क्यों कि जब तक इंसान अल्लाह के जिक्र से अपनी ज़ुबान को तर रखता है, अल्लाह कहता है अना मा आबदी मा तहरकत बी शफता, मैं अपने बंदे के साथ होता हूँ जब तक मेरे बंदे के होंठ मेरा नाम लेते हुए हिलते रहते हैं, अल्लाह बंदे के साथ होता है। और बंदा दिल में अल्लाह का जिक्र करता है, अल्लाह फरमाते हैं मैं अपने जी में बंदे का जिक्र करता हूँ, और बंदा अपनी ज़ुबान पर जिक्र करता है, अल्लाह भी बंदे का जिक्र करते हैं फरिश्तों के सामने। इज़ा ज़करनी फ़ी मलाइन ज़कर तो फ़ी मलाइन खैरन मिन्हू, बंदों के सामने बैठ के अल्लाह का जिक्र करता है तो अल्लाह फरिश्तों में बैठ के बंदे का जिक्र करते हैं। तो ये अल्लाह अकबर
बंदे का जिक्र अल्लाह के पास होता है जिक्र के साथ, इसलिए इसको अपनी ज़िंदगी का मामूल बनाएं और इसके अंदर बहुत ज़्यादा तवज्जो रखा करें, एहतमाम रखा करें, कोताही ना किया करें। अल्लाह रब्बुल इज्जत आपको आलिम बाबल बनाए। मुझे आज यहाँ बड़ी खुशी हुई आकर, मैं शायद पहली दफ़ा ही आया, इससे पहले सुनता रहा हूँ। हाफिज़ अब्दुल रज़ाक साहब रहमतुल्लाह अलैह से भी मुलाकात हुई और प्रोफेसर अब्दुल्ला सईद साहब से भी मुलाकात होती थी, अल्लाह उनके दर्जे बुलंद करे। और यहाँ बड़े बड़े अकाबर ने पढ़ाया, हाफिज़ हुसैन हाफिज़ इसहाक साहब हुसैन खां वाले, उन्होंने भी यहाँ पढ़ाया, हाफिज़ अब्दुल्ला साहब ने भी पढ़ाया, हाफिज़ अहमदुल्ला साहब ने भी पढ़ाया, और भी बड़े बड़े लोगों ने यहाँ पढ़ाया। और बल्कि वज़ीराबाद के मदरसे के बाद ये दो ही मदरसे थे, एक उड़ा वाले का जामिया तालीमुल इस्लाम मामू कांजन और दूसरा ये दारुल उलूम डलियाना, ये दो मदरसे थे। इनकी बड़ी रोशन तारीख है। तो इस रोशन तारीख को मैं मौलाना अबूबकर साहब और उनके जो दूसरे कज़न हैं मौलाना मोहम्मद साहब, मैं इनसे अर्ज़ करूँगा कि आप अपनी तारीख को ज़िंदा करें और अपने इस सिलसिले को आप ताबिंदा रखें और इसको मजबूत करें, इसके ऊपर तवज्जो दें, इसका इल्मी मेयार ऊँचा हो और ये बुज़ुर्गों की यादगार जो है ये जारी भी रहे, कायम भी रहे, और इसका कोई रंग हो रूहानी एतबार से भी, इल्मी एतबार से भी, इल्मी पुख्तगी के एतबार से भी, और अल्लाहु अकबर ईमानी और रूहानी कैफियात के एतबार से भी। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत इसको बरकत दे और इसको तरक्की और इस्तेकाम और इस्तमरार नसीब फरमाए, और आपको अल्लाह रब्बुल इज्जत आलिम बाबल बनाए, दीन का खादिम बनाए। आपके लिए भी हदिया तबरीक है और आपके वालिदैन के लिए भी और आपके असातिज़ा के लिए भी और इस मदरसे के अहतमाम और इंतज़ाम के जो ज़िम्मेदारान हैं मौलाना अबू बकर साहब और इनके दूसरे रफ़का, अल्लाह ताला उन सबको जज़ाए खैर अता फरमाए। और जिन्होंने इसकी बुनियाद रखी है, नाम लिखे हुए हैं, हाजी कुतुबुद्दीन साहब और उनसे पहले और उनके बाद, इसी तरह हाफिज़ुर्रज़्ज़ाक साहब और इसी तरह हाफिज़ुल्लाह सईद प्रोफेसर अब्दुल्ला सईद साहब, अल्लाह ताला जो बुज़ुर्ग फौत हो गए उनकी बख्शिश फरमाए, उनकी खबरों को मुनव्वर फरमाए। बेशक ये सदका जारी है, इंशाअल्लाह उनके दर्जात की बुलंदी का ज़रिया है और उनको इसकी नेकियाँ पहुँच रही हैं, उनकी खबरें इंशाअल्लाह और लजीज़ वो उसके अंदर उनको राहतें पहुँच रही हैं। ये पहुँचता है जो नेकियाँ होती हैं ये उनके नामा अमल में शामिल होती हैं और उनको खुशी होती है कि हमारा नामा अमल में नेकियों का इजाफा हो रहा है। तो अब जो उनके वारिस और जानशीन हैं उनका फ़र्ज़ बनता है कि इसको तरक्की भी दें और इसको जारी भी रखें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसकी मदद फरमाए, अल्लाह ताला इसके लिए आसानियाँ फरमाए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप लोगों को और ज़्यादा तरक्की और बरकत अता फरमाए, दीन की खिदमत इखलास के साथ करने की तौफीक अता फरमाए। अकूलु कौली हाज़ा वस्तग़फिरु लि वलकुम फस्तग़फिरूहु इन्नहु वल गफूरुर रहीम।